Thank you so much, Mr. Mayor of Sarit University. Now, as you know that this event is related to event blogging, so I hope that you will be able to learn a lot of different aspects of blogging. And I hope that it will be a memorable event for all of us. Now, we should come to the introduction of Shahrukh.com. And please don't confuse it with Shahrukh.com because it isn't Shahrukh, please without the alphabet K Shahrukh. And Shahrukh is basically an Arabic word which means the publicity or publicize. And as far as the concept of Shahrukh is concerned, it is much related with its meaning. Shahrukh is basically a comprehensive event portal who provides a link between the event organizers and startups or brands to publicize their product and their services. So as we see, in today's world, a handful of brands are prevailing over the market. And the small startups and brands are overwhelmed and they don't get a chance or opportunity to publicize their product. So under such circumstances, Shahrukh comes forward to mediate the situation and presents a solution. So the event organizers and as well as the brands or startups, they have to get themselves registered on Shahrukh portal so that they have easy access to each other. The event organizers can organize their events and provide the platform to the startups to come to the event and put their stalls there to publicize their product. So on one hand, the organizers can get profit by renting stalls, and on the other hand, the startups or the brands, they can get publicity. And I also want to mention one other thing, that the brands or startups, they don't have much money to pay for the stalls. They can put their ads on our event pages on a very low cost and get some publicity. So Shahrukh.com is also looking for the new alternatives for such low budget brands. Now I request Ms. Aisha Jamshed to please come forward and share some words with us. बाद में आने वाली नस्ल के लिए उस तक पहुंचा। थैंक यू।
our presenter, Mr. Hamid. But let me give you a little introduction. He is a famous tech and even blogger, and he has written for many blogs using his famous pen name, Aziz Sahin. He is also a former CEO of Hacker.com, so it's an honor for us to be with him today. So I won't keep you waiting, and I request Mr. Hamid to please come forward with our applause. Thank you. In the name of Almighty Allah, the most beneficent, the most merciful. Respected faculty members of SEE, respected director Sharu.com, and the present and future of Pakistan, Assalamu Alaikum. Today we are here for event topic workshop organized by Sharu. So let's move straight towards the topic. टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ जिसने अभी दो मिनट पहले मुझे यहाँ बैठे बहुत हिट किया और शायद किसी हद तक मुझे अपने टॉपिक से डेविगेट भी कर दिया, लिखारियों को चाहिए कि वो पढ़े ताकि वो अच्छा लिख सके। इस सेंटेंस मेरे माइंड में इसने बहुत अच्छा इफेक्ट क्रिएट किया। और चूँकि ऑडियंस हमारी उस तरह की नहीं है जिस तरह की थोड़ी सी एंटिसपेट की जाए कि यू गाइस आर जूनियर्स और वाइस थोड़े भी आप लोग आपको सीखना है चीज़ों को, तो आज के सेशन में आपको ये बताया जाएगा कि अच्छा लिखते कैसे हैं। लेकिन उससे पहले आपको इस चीज़ पर फोकस करना है कि अच्छा पढ़ते कैसे हैं। आप अच्छा पढ़ेंगे तो अच्छा लिख पाएंगे। सो पूरे सेशन में इस चीज़ पर फोकस रहेंगे आप लोगों का कि आप लोगों को किस तरह से अपनी रीडिंग में इम्प्रूवमेंट्स लानी है, किस तरह से ज़्यादा चीज़ों को आप लर्न कर सकते हैं कम टाइम में रहते हुए। इस दुनिया में हर इंसान के पास वही 24 घंटे वही 7 दिन होते हैं, लेकिन कुछ फ़र्क होता है। कुछ लोग 22 साल की उम्र में दुनिया पता करने जा रहे हैं और कुछ लोग 26 साल की उम्र में भी सोच रहे होते हैं यार मैं तो कुछ छोटा सा नमूना रह गया देश कैसे पाएंगे। सो ये सब यहाँ है, यू हैव टू चेंज इट। पर अगर आप इस चीज़ को चेंज कर लेते हैं तो फिर ब्लॉगिंग, इवेंट ब्लॉगिंग, सीईओशिप ऑफ सम कंपनी, नथिंग कैन स्टॉप यू फ्रॉम योर गोल। आप किसी भी चीज़ के लिए जा सकते हैं, बट आपको जो चीज़ क्लियर करनी है वो सिर्फ यहाँ करनी है। सो कमिंग बैक टू आवर टॉपिक, इवेंट ब्लॉगिंग, अब इस काफ़ी लोगों के लिए टर्म बिल्कुल नहीं होगी कि इवेंट ब्लॉगिंग क्या होती है। सबसे पहले ब्लॉगिंग क्या चीज़ है, किस बला का नाम है। सो लेट मी टेल यू कि आप लोगों में से कितने बच्चे हैं जो ये जानते हैं कि एक वेबसाइट क्या होती है। जस्ट रेज योर हैंड्स एंड मेक दिस सेशन लिटल इंटरेक्टिव। मुझे आप लोगों से क्वेश्चन पूछने हैं और आपको इंटरेक्टिव रहना है, साथ में बताना है। जी शायद आपने एड्रेस किया था, आपको पता है वेबसाइट क्या होती है। एनीवन गाइस बैक, यू नो व्हाट इज अ वेबसाइट। जी क्या होती है, सॉरी कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस, दैट्स कूल। सो लेट मी टेल यू के थोड़ा सा इस चीज़ को हिस्ट्री में जाके अगर हम देखें, आज से कुछ अर्सा पहले हम लोग न्यूज़पेपर पढ़ते थे। न्यूज़पेपर किस किसने पढ़ा, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते आप लोग, कभी नहीं पढ़ा। सच मुझे कभी न्यूज़पेपर नहीं पढ़ा, पढ़ा जस्ट एज यू एंड आपने पढ़ा कभी तक। ठीक है, तो न्यूज़पेपर में क्या होता है, क्या होता है न्यूज़पेपर में, खबरें होती हैं, इसके अलावा कॉलम्स वगैरह आते हैं, ख्याल आते हैं। बेसिकली हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं अपने करंट अफेयर्स से बाखबर रहने के लिए, राइट। सो पैराडाइम चेंज हो चुका है। आज से 10 साल पहले, 20 साल पहले तक लोग अखबार पढ़ते थे और खबरों का बेहतरीन जरिया अखबार हुआ करता था, लेकिन आजकल ऐसा नहीं है। आजकल लोग ऑनलाइन ब्लॉग्स पढ़ते हैं। प्रिंटिंग मीडिया का दौर तकरीबन खत्म होता जा रहा है और वो कन्वर्ट हो गया डिजिटल मीडिया पर, राइट। तो आज बहुत ज़रूरत है उन लोगों की जो डिजिटल मीडिया पे आके अच्छा लिखें, अच्छी चीज़ों को आगे प्रेजेंट करें, उनको प्रमोट करें। कुछ अर्सा पहले तक जब प्रिंट मीडिया की बात होती थी तो हमारे पास कुछ राइटर्स थे जो अच्छा लिखते थे, बट देन प्रिंट मीडिया गॉट कमर्शलाइज, डिफरेंट नए नए चैनल्स आए, नए नए मीडिया हाउसेस खुल गए, राइटर्स कम हो गए, मीडिया हाउसेस ज़्यादा हो गए। ये चीज़ बहुत ज़्यादा रेक्टिफाई हुई जब हम लोग डिजिटल मीडिया में आए, कि डिजिटल मीडिया में हमारे पास बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स हैं, बहुत ज़्यादा ब्लॉगिंग मीडियम्स हैं, ब्लॉगिंग टूल्स हैं राइटर्स के। तो आज होता क्या है कि आपको, अगर आप ये चाहते हैं कि आप मीडिया बने, हम इससे अक्सर लोग ये शिकवा करते हैं कि मीडिया इंफॉर्मेशन ठीक नहीं दे रहा। आपने अक्सर सुना होगा स्पेशली हर वो जगह जहाँ दो लड़के आपस में इकट्ठे खड़े हैं या दो लड़कियाँ आपस में इकट्ठी खड़ी हैं, ये सेंटेंस लास्ट में एक्सचेंज होता है कि हमारा मीडिया अपना रोल अदा नहीं कर रहा।
आप सबने ये सेंटेंस सुना होगा कि मीडिया वाले तो भाई कोई चीज़ ठीक दिखा ही नहीं रहे, मीडिया वाले कोई अच्छा काम नहीं कर रहे, मीडिया सिर्फ नेगेटिविटी दिखा रहा है, मीडिया पाकिस्तान का नेगेटिव फेस प्रमोट कर रहा है, ये सब कुछ हम लोग सुनते रहते हैं। समझ नहीं आता कि फिर हम क्या करें कि अगर मीडिया नेगेटिव है, मीडिया ने पैसे लिए हुए हैं, बट एवर इस तरह के सेंटेंस हम लोग सुनते हैं, हाउ टू इम्प्रूव इट। सो लेट मी टेल यू गाइस कि मीडिया कोई नहीं है, आप लोग मीडिया, आप लोग कोई मीडिया, आप एक बात सुनती हैं, आप अपनी फैलों को बताती हैं, आप मीडिया, आपके फैलो आगे एक फैलो को बताती हैं, वो मीडिया। वॉइस के सेक्शन में एक बात होती है, आप लोग वॉइस तो माशाल्लाह नेटवर्किंग में वैसे कुछ चीज़ें होते हैं, एक को बता दो तो जंगल में आपकी तरह खबर फैल जाती है। सो आप लोग मीडिया, डिस्पाइट ऑफ टॉकिंग अबाउट के यार वो ओके मैं थोड़ा फ्रेंक कहता हूँ यार, तेरे को पता बहुबली टू आ रही है। सो आपने ये बात बता के एक मीडिया बने हैं आप, आपने इस चीज़ को आगे प्रमोट किया, अगर आप यही कोई अच्छी बात आगे प्रमोट करते तो वो भी हो जाती। सो बेसिकली यू गाइस आर मीडिया, एक चीज़ को तो अपने माइंड में क्लियर कर लें कि आज के बाद आप लोगों ने मीडिया को ब्लेम नहीं करना, आप लोग मीडिया, आप में से हर एक मीडिया, आप बोल सकते हैं ना आपके पास आवाज़ है, अल्लाह ताला ने कहला दिया बस, सबको मेरे ख्याल से यहाँ इस गैदरिंग में एटलीस्ट कोई बच्चा नहीं है नहीं बोल सकता, अगर कोई है तो मुझे बता दे, उसके लिए भी अल्टरनेट्स हैं। एनीवन नहीं, कोई स्पेशल बच्चा नहीं है यहाँ पे, ओके तो सब बोल सकते हैं। सो मतलब कि आपके पास लाउड स्पीकर है, आपका अपना जाती पर्सनलाइज लाउड स्पीकर, ठीक है, आपको किसी मस्जिद के लाउड स्पीकर की ज़रूरत नहीं है, किसी प्लेटफॉर्म की ज़रूरत नहीं है, आपको अल्लाह ताला ने गला दिया, जुबान दी, आप बोल सकते हैं। अच्छा, आप में से कितने बच्चे फेसबुक यूज़ करते हैं? अब इसमें काफ़ी सारे हैंड्स रेज होंगे, 1, 2, 3, 4, बस चार बच्चे फेसबुक यूज़ करते हैं, 5, और मुझे पता है तकरीबन सब भी यूज़ करते हैं लेकिन मानते नहीं हैं, ठीक है। तो फेसबुक पे आप लोग क्या शेयर करते हैं मीडिया? सर आप उसको बताना पसंद करेंगे, फेसबुक पे आपका अकाउंट है, आप क्या शेयर करते हैं फेसबुक पे? लास्ट शेयर क्या किया आपने फेसबुक पे? क्या चीज़ शेयर की? कोई फोटो दी, कोई फनी पिक, सॉरी नेचर पिक्स, नेचर पिक्स शेयर की, ओके। आपने कोई जॉब शेयर किया होगा मे बी ऐसे कि? अच्छा, आपने लास्ट शेयरिंग क्या की फेसबुक पे? कुछ भी नहीं किया, नहीं जिनका अकाउंट है वो लोग बताएं, आपका तो अकाउंट ही नहीं था, उसके बाद नहीं है, ओके फाइन। आप लोग फेसबुक पे हैं, फेसबुक पे आप लोग चीज़ें शेयर कर सकते हैं, चीज़ें लिख सकते हैं, दैट थिंग इज मीडिया, आप मीडिया हैं, आप अपनी बात को आगे पहुंचा सकते हैं। फेसबुक की एग्जांपल इसलिए दे रहा हूँ, फेसबुक पे आप लोग जो करते हैं, जो सब कुछ करते हैं, वो भी ब्लॉगिंग का ही एक अल्टरनेट फॉर्म है, उसको आप एग्जैक्टली ब्लॉगिंग नहीं कह सकते, बट वो ब्लॉगिंग की एक अल्टरनेट फॉर्म है, जो कि आप लोग ना समझते हुए कर रहे हैं, आपको आइडिया नहीं है कि आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं, लेकिन आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं डेली बेसिस पे, लेकिन आपको आइडिया नहीं है। हम इस कुछ बच्चे होते हैं, वो दिखने में इतने अच्छे नहीं होते, हम सिर्फ दूसरों की पहुँच शेयर करते रहते हैं, कई सारे मीडिया ना आप किसी की आवाज़ को आगे तक पहुँचा रहे हैं, आप शेयर नहीं करेंगे तो वो आवाज़ वहाँ दब जाएगी, लेकिन आपने कमेंट किया, आपने लाइक किया, आपने शेयर किया, वो आवाज़ आगे तक पहुँच गई, आपने उस आवाज़ को रेक्टिफाई किया, एम्प्लीफाई किया, सो यू गाइस आर मीडिया, क्लियर? पहली बात क्लियर होती है कि आप लोग मीडिया हैं, जिसको अभी तक इतराज़ है कि मैं मीडिया नहीं हूँ, वो बता सकते जी, वॉइस को वैसे बड़ा इतराज़ होता है अक्सर बातों में, कोई इतराज नहीं है, राइट? सो यू गाइस आर मीडिया, आप लोग मीडिया हैं, आप लोग कोई भी चीज़ शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, वो चीज़ आपकी वजह से आगे तक पहुँचती है। लेकिन गिव एन एग्जांपल, अगर नवीद जो है वो मेरे फेसबुक फ्रेंड है, उसके बातें हैं, तो अगर नवीद कोई चीज़ लाइक करते हैं तो मेरी टाइमलाइन पे भी शो होगी, तो नवीद के लाइक करने की वजह से वो चीज़ ले जाना, मुझे अच्छी लगती है, मैं शेयर करता हूँ, वो चीज़ आगे तक जाएगी। आई गॉट 5K प्लस फॉलोअर्स ऑन फेसबुक, मैं एक चीज़ शेयर कर रहा हूँ, इसका आसान सा मतलब है कि ये चीज़ अब 5,000 से ज़्यादा लोगों तक जाएगी। क्या ये चीज़ अचीवेबल थी आपके प्रिंट मीडिया में? आप एक अखबार पढ़ते हैं, सिर्फ आप पढ़ते हैं, आगे तक तो नहीं जा रहा। सो यहाँ दो बातें आप लोगों के लिए, पहली बात तो ये कि आप लोगों के जहन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि क्या फेसबुक एक सोशल मीडिया है या ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है, क्वेश्चन मार्क, जिसको अभी हमें आगे पूरे सेशन में एड्रेस करना है। दूसरा क्वेश्चन आपके जहन में ये आ रहा होगा कि प्रिंट मीडिया रिप्लेस हो गया, लेकिन किस चीज़ से रिप्लेस हो गया? लेट्स टॉक अबाउट दैट। आजकल होता ये है कि आप लोग एक छोटी सी वेबसाइट बनाते हैं, उस वेबसाइट को डायरी टाइप रखते हैं, जैसे आप लोग डेली डायरी लिखते हैं स्टूडेंट्स, आप लोगों को स्कूल में तो पोस्ट भी लिखवाई जाती है ना,
आज फिजिक्स का ये काम करना है, केमिस्ट्री का ये काम करना है, बायोलॉजी का ये काम करना है, स्टैट्स का ये काम करना है, ये फिर सब्जेक्ट्स की आपको एक कोर्स पूरी डायरी लिखाई जाती है। आप डेली बेसिस पर अपनी डायरी को मेंटेन करते हैं, पहले आप खुद चेक करते हैं, फिर आपके जो क्लास मॉनिटर्स हैं वो चेक करते हैं, टीचर्स चेक करते हैं, और कभी कभी जब प्रिंसिपल का दिल करता है तो प्रिंसिपल की डायरी चेक करते हैं। सो डायरी का कॉन्सेप्ट तो है आप सब लोग, डायरी क्या होती है, आप डेली लिखते हैं और वो आपकी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होती है कि जो चीज़ लेटेस्ट होती है वो सामने आती है, जो चीज़ें पुरानी होती जाती हैं वो पीछे स्टैक में टेल होता जाता है, वो आर्काइव होती जाती है। अगर आपकी 3 हफ्ते पहले की मुझे डायरी चेक करनी है तो मुझे बहुत पीछे जाना पड़ेगा, और मुझे अगर आपकी सिर्फ आज की डायरी चेक करनी है तो सिंपल ही जो आपका करंट पेज है वो आज की डायरी। सिमिलरली कुछ बच्चे, ये तो वो डायरी है जो आपको कोर्स के लिए लिखवाई जाती है, कुछ बच्चे अपने शौक से डायरी लिखते हैं अपनी मर्जी से, उसमें वो अपनी उस दिन में उनकी जो भी डेली की हैपनिंग्स होती है वो लिख रहे होते हैं कि आज मैं स्कूल गया, आज ये अच्छी चीज़ हुई, आज मैंने shahrukh.com डायमंड ब्लॉगिंग का सेशन अटेंड किया, फिल्म में कुछ पहले नहीं पढ़ा, फिर आहिस्ता आहिस्ता समझ आई फिल्म में, और फिर समझ आई कि वाओ ये तो अच्छी चीज़ है करनी चाहिए। इस तरह के तासुरात आप लोग आज की अपनी डायरी में लिख सकते हैं। शुरू में मुझे जब स्कूल एडमिन ने कॉल किया तो मैं तो परेशान हो गया, अच्छी बड़ी छुट्टी हो रही थी, क्या मुसीबत डाल दी है, इस तरह के तासुरात आप लोगों के होंगे, और बच्चों की स्माइल में बताया कि ऐसा ही थे, राइट। तो ये आपकी आज की डायरी है। अगर मैं आपको ये कहूँ कि आप सिर्फ डेली डायरी लिखने की बेस पे पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कैसा लगेगा? यकीन करने को दिल कर रहे हैं इस बात? पाकिस्तान की इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग हो सकती है सिर्फ आप लोगों के डेली डायरी लिखने से। स्ट्रेंज ऐसा होता है, ऐसा ब्लॉगिंग कैसे होता है? ब्लॉगिंग एक छोटी सी वेबसाइट होता है आपका ब्लॉग, जहाँ पे आप डेली बेसिस पे आपने जो भी टॉपिक सेलेक्ट किया उस टॉपिक से रिलेटेड डेली कुछ ना कुछ पोस्ट करते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने, आप जैसे किसी के अबा की ट्रैवल एजेंसी है तो आपको ट्रैवलिंग का बड़ा शौक है, आपको खुद भी घूमने फिरने का बहुत शौक है, नई प्लेसेस विजिट करने का, मरी जाने का, नीतियाली जाने का, इंडिया जाने का बहुत शौक है आप लोगों को, और खुद भी शौक है और आप चाहते हैं कि बाकी लोग भी पाकिस्तान की जो ब्यूटीफुल प्लेसेज हैं उनको विजिट करें, उनको देखें, पाकिस्तान में बहुत ब्यूटी है उसको एक्सप्लोर किया जाए। तो आप एक छोटा सा ब्लॉग बना लेते हैं, छोटी सी वेबसाइट बना लेते हैं, जैसे लाइक आप अपना फेसबुक अकाउंट बनाते हैं, अपना ईमेल देते हैं, पासवर्ड देते हैं, स्कूल से आपने अकाउंट सेटअप कर लिया और वहाँ डेली बेसिस पे ट्रैवलिंग से रिलेटेड कुछ ना कुछ लिखते रहते हैं। एक दिन आपके जेब में अयूबिया आया तो आपने अयूबिया की 4-5 पिक्स उठाई गूगल से, अपने कैमरा से या कहीं से किसी दोस्त वगैरह से लिया और उसके बारे में 4-5 पैराग्राफ लिख दिए कि अयूबिया बहुत अच्छी जगह है, अयूबिया जो है वो जनाब नॉर्थ में बाकी है, नॉर्थ में कहाँ करके बाकी है, अयूबिया जाने के लिए क्या क्या रास्ते आप यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या मीडियम यूज़ कर सकते हैं, डेपो जाती है या नहीं जाती, एयरप्लेन के थ्रू जा सकते हैं या नहीं जा सकते, ये सब बातें आपको पता है, मुझे नहीं पता, मैं कभी अयूबिया नहीं गया, तो मैंने अगर अयूबिया जाना है तो मैं क्या करूँगा, मैं अयूबिया जाने से पहले आपका ब्लॉग पढ़ूंगा, मैं आपका ब्लॉग पढ़ूंगा, आपके ब्लॉग को व्यूज़ मिलेंगे, आपके ब्लॉग को व्यूज़ मिलेंगे तो आपके ब्लॉग पे कुछ लोग आएंगे, वो कहेंगे यार इस ब्लॉग में तो डेली कौन लोग आते हैं, ये तो पब्लिसिटी मीडियम हो सकता है, हम यहाँ जाके अपनी पब्लिसिटी करते हैं, वो लोग आएंगे, वो अपना पब्लिसिटी स्टाफ आपकी वेबसाइट पर रखना शुरू करेंगे और वो पब्लिसिटी करने के लिए वो आपको पे करेंगे, क्रेजी, तो वो आपको पे करेंगे क्योंकि आप रोज़ लिखते हैं और आपके रोज़ लिखने की वजह से आपका ब्लॉग बहुत स्टेबल हो गया, उसको बहुत ज़्यादा विजिटर्स आते हैं, लोग उसको व्यू करते हैं, लोग उसको पसंद करते हैं, किसी के साथ आप उसको शेयर करते हैं और इस काम के लिए जो आपके एडवर्टाइजर्स हैं वो आपको पे करेंगे, राइट। तो ये सब हरकतें जो हैं, लिखना है, उसको प्रमोट करना है, उसको एक टॉपिक लेके आगे तक लेके जाना है, इस चीज़ को ब्लॉगिंग है। थोड़ा सा क्लियर हो रही है पिक्चर कि ब्लॉगिंग क्या होती है? सिंपल राइटिंग ही है, लेकिन राइटिंग इन अ सेंस कि आपने वेब पे लिखना है, कागज पे नहीं लिखना, ठीक है। डायरी हम लोग अपनी वो छोटी सी जो फिजिकल डायरी होती है कागज़ कलम से लिखते हैं उस पर, उस तरह से नहीं लिखना, ऑलरेडी वेब लिखना है और जो आप लिखेंगे वो पूरी दुनिया पढ़ेगी, ये बात जेहन में रख के लिखना। डायरी में हम लोग ना बड़ी बड़ासी निकाल रहे होते हैं, मामा ने मुझे मारा, ये भी लिख रहे होते हैं डायरी में, लेकिन ब्लॉग पे आप ये चीज़ें नहीं लिख सकते। ब्लॉग पे आपने वो इन्फॉर्मेटिव स्टफ लिखना है जो पूरी दुनिया को आप बता सकते हैं, जो पूरी दुनिया के लिए वैल्यू है। पता अगर आपके मामा ने आपको सुबह मारा, इसमें मेरे लिए क्या वैल्यू है? नथिंग। आपके पापा ने सुबह आपको बहुत प्यार से 10 रुपये दिए, इसमें मेरे लिए क्या वैल्यू है? नथिंग। सो यू हैव टू राइट, बट यू हैव टू राइट दोस थिंग्स जिसमें दुनिया के लिए कोई ना कोई वैल्यू एड हो रही है। ब्लॉग की डेफिनेशन, बाय डेफिनेशन सुखाते थे, ब्लॉग इज एन एब्रिविएटेड वर्जन ऑफ वेब ब्लॉग। इन दो टर्म्स को अगर आप सेपरेट करके पढ़े, वेब ब्लॉग
लॉग इसी चीज को कहते हैं कि आप जो कर रहे हैं आप उसको मेंटेन रख रहे हैं अपने पास, किसी फोल्डर में, किसी डायरेक्टरी में, आप हर चीज सेव रख रहे हैं अपने पास। फॉर एग्जाम्पल आप निकल से 9th या 10th क्लास के स्टूडेंट्स हैं आपसे ज्यादा, तो आप लोगों का जो फर्स्ट क्लास का रिजल्ट था क्लास 1 का, वो आपने एक फोल्डर में जाकर सेव कर दिया। क्लास 2 का रिजल्ट कार्ड आया वो भी वहीं पर रख दिया, क्लास 3 का रख दिया, 4, 5, 6, 7 चीज़ें एक फोल्डर में आपने प्लेस कर दिया। वो फोल्डर आपका लॉग फोल्डर है। अगर मुझे आपकी हिस्ट्री जाननी है, मुझे पता करना है कि ये जो दो शरारती वैसे पीछे बैठे हैं कितने शरारती हैं, तो ये काफ़ी होगा कि मैं इनका सिर्फ वो लॉग चेक करूँ। अच्छा यानी क्लास 1 में केमिस्ट्री सॉरी क्लास 1 में जो है मैथमेटिक्स में भाई साहब फेलते पता लग गया, क्लास 2 में भी फेलते, 3 में फेलते, 4 में फेलते, तो एक चीज़ वाजे होगी कि इसका मैथ्स के साथ कोई इंटरेस्ट नहीं। तो लॉग्स चेक करके आप बता सकते हैं कि ये चीज़ क्या है। सो इट्स वेब लॉग कि आपका पूरे का पूरा लॉग मेंटेन हो रहा है, आप डेली की जो भी चीज़ कर रहे हैं वो आप वहाँ सेव रख रहे हैं, बार बार हो रही है, कोई फोल्डर में आपके पास सेव होता जा रहा है, लेकिन कहाँ हो रहा है, वेब पे, फिजिकली नहीं हो रहा, कोई फिजिकली फाइल्स नहीं पड़ी, कोई फोल्डर नहीं पड़ा, कोई इस तरह का वो बुक नहीं बनी हुई, ऐसा कुछ नहीं है, ऑलरेडी वेब सब कुछ पड़ा। जैसे आप लोग फेसबुक पर पोस्ट करते हैं तो पहले कागज़ पर तो नहीं लिखते ना, कभी किसी ने पहले कागज़ पर लिख के फेसबुक पर पोस्ट की होती है, वो ना देखना चाहता कौन है, नहीं है यहाँ कोई नहीं है। सो आप लोग वेब पे अपने लॉग्स मेंटेन कर रहे हैं और इस चीज़ को शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं ब्लॉग। एक्चुअल नेम इज वेब ब्लॉग, लेकिन हम लोग इसको शॉर्ट में ब्लॉग कहते हैं। और ब्लॉग लिखने के आर्ट को, ये एक आर्ट है, हर एक नहीं लिख सकता। आज से पहले आप लोगों ने इस चीज़ का नाम भी नहीं सुना था, आप इसे 3-4 बच्चे यहाँ से सीख के जाएंगे, उनको इंटरेस्ट होगा, घर जाके मामा से डांट पड़ेगी तो इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। 1-2 बच्चे ऐसे होंगे बड़े ही इंतहाई चीते किस्म के या ट्रीट किस्म के कि जिनका इंटरेस्ट मेंटेन रहेगा और वो इसमें काम करेंगे। नो वन नोस के मे बी अगला हमें से आप में से कोई हो। आई एम नॉट लाइक फेमस डेव ब्लॉगर, लेकिन आई हैव डन इट फॉर 7 ईयर्स। सो हो सकता है आप में से किसी के शौक बेदार हो जाए और आप लोग अगले 7 साल तक आप लोग लिख रहे हो, आप अपनी कंट्री को सर्व कर रहे हो, लिखते अगले सेशन में शायद आप जैसे बच्चे वहाँ बैठे हो और आप यहाँ खड़े बैठ पा सकते, ऐसा हो सकता है। ये पूरा आर्ट है, इस आर्ट को हमने आज के पूरे की वर्कशॉप में कवर कर लिया। जहाँ आप लोगों को समझ नहीं है, आप लोगों के पास नोटबुक्स हैं, आप स्टूडेंट्स हैं, आप इस चीज़ को नोट करें, एंड में आपके पास प्रॉपर टाइम होगा, आप अपने सारे क्वेश्चन फेस कर सकते हैं, राइट। अच्छा तो वो पर्सन जो ब्लॉग लिखता है उसको आप ब्लॉगर कहते हैं। ये टर्म्स आपने सही में रखी क्योंकि ये टर्म्स आगे यूज होगी बार बार। अब नेक्स्ट टाइम मैंने जब ब्लॉग बोल दिया तो मैंने ब्लॉग फ्लो में बोल दिया, मैंने एक्सप्लेन नहीं करना कि ब्लॉग क्या होता है। एक दफा ब्लॉग एक्सप्लेन हो गया, ब्लॉगिंग क्या होती है, ब्लॉगर क्या होता है, ये 3 टर्म्स आपको क्लियर होनी चाहिए। ब्लॉगर इज अ पर्सन हु डू ब्लॉगिंग, जैसे जो जो राइट करता है वो राइटर होता है, जो टीच करता है वो टीचर होता है, तो जो ब्लॉगिंग करता है वो ब्लॉगर होता है। आपने अक्सर सोशल मीडिया पर देखा होगा पिछले दिनों एक चीज़ बहुत वायरल हुई कि 3 ब्लॉगर्स मंजरे आम से गायब हो गए। अब मुझे उस टाइम कम अज कम 10 बच्चों की कॉल आई, सर ये ब्लॉगर क्या होता है, बच्चों को नहीं पता ब्लॉगर क्या होता है। लेकिन आज का ये सेशन आप लोगों ने अटेंड किया, अब आपको पता है कि ब्लॉगर क्या होता है। आप ऐसे कोई भी न्यूज़ पढ़ते हैं, कोई भी इंफॉर्मेटिव स्टफ देखते हैं, यू गाइस नो कि ब्लॉगर क्या होता है। तो क्या होता है ब्लॉगर, कोई बच्चा रिपीट करना चाहेगा? और इस सेशन को इंटरेक्टिव रखें क्योंकि पर इस तरह के सेशंस में आप लोग जो कोई इंटरेक्शन करते हैं जो आपके एकेडमिक रिकॉर्ड तक के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, आपके स्कूल मैनेजमेंट को इसका रिस्पॉन्स जाएगा, इवेंट में इन बच्चों ने बहुत इंटरेक्शन रखा, वी हैव गिफ्ट फॉर गर्ल्स की जो सेशन में बहुत इंटरेक्टिव रहेंगे, टू पार्टिसिपेट। चुप करके बैठने से कुछ नहीं होगा, ये आपको बताया यही जा रहा है कि चीज़ों को एक्सप्रेस करना है, लिखने से आपकी इकॉनमी ग्रो कर सकती है, बोलने से भी कर सकती है। एनीवन आमित जी, एनी कंसर्न? नहीं, तो आप मुझे बताएंगे मेरी बात मतलब नहीं आ रही तो वहाँ तक जाएगी, अदरवाइज तो नहीं जाएगी। सिंपल सी बात यही आपको समझाया जा रहा है कि चीज़ों को एक्सप्रेस करना है। जब तक मुझे नहीं बताया जाएगा कि मेरी आवाज़ बैक तक नहीं जा रही, मैं अपना वॉल्यूम कैसे रेज करूँगा। मुझे तो यही लग रहा है कि मेरी आवाज़ पीछे तक नहीं, बल्कि फिर से आपके ऑफिस से भी आगे तक जा रही है, बट फिर साहब इसीलिए यहाँ पे उतनी तशरीफ भी लाएगी, वो ऑफिस बैठ के सुन रहे हैं, मुझे तो ऐसा लग रहा था, लेकिन अभी आपने इन्फॉर्म किया मुझे कि ऐसा नहीं है, आवाज अब आ रही है पीछे तक। हाँ मैं अगर आगे आ जाऊँगा तो शायद ज्यादा बेहतर हो जाएगा आप लोगों के लिए। अब आ रही है आवाज,
आपके पास पहले भी दी थी, थोड़ा फोकस फोकस करें थोड़ा सा। अच्छा, अब बात ये आती है कि क्यों इतना कोर्स कर रहे हैं, क्यों कॉन्टेंट लिखे हैं, क्या वजह है? मतलब होमवर्क आप लोग करते हैं तो उसकी क्यों वजह होती है? वजह ये होती है कि आपको अच्छे ग्रेड्स मिलते हैं, टीचर्स के लिए वजह ये होती है कि चलो बच्चे ने एक बार ऐसी चीज़ लिखा जाए जिसको याद हो जाएगी, इंपॉर्टेंस है चीज़ की। तो कॉन्टेंट क्रिएशन की इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट क्रिएट करें? वजह उसकी वजह ये है कि आपकी कितनी वेबसाइट्स हैं और वेब इज द फ्यूचर। ये चीज़ आप लोगों को भी ऐसा सोचनी चाहिए कि पूरी दुनिया जो है वो पेपरलेस एनवायरनमेंट पे जा रही है, हर चीज़ ऑनलाइन मोबाइल इस तरह की चीज़ों पे शिफ्ट होती जा रही है पेपरलेस एनवायरनमेंट। तो हर चीज़ जब वेबसाइट पे मूव कर रही है तो वेबसाइट पे कंटेंट किसके, जब तक आपकी वेबसाइट पे कंटेंट नहीं है आपकी वेबसाइट किस काम की है? फर्ज करें चलिए थोड़ी सी फनी सी सिचुएशन, वंस अगेन फॉर फेसबुक यूजर्स को बताता है, आप लोग फेसबुक लॉगिन करते हैं और आपके सामने सिर्फ वो पोस्ट आती है जो आपने की है, आप अगली दफा फेसबुक लॉगिन करें यस और नो? क्यू यस और नो? नो नहीं लॉगिन करेंगे। एनीवन फ्रॉम गाइस, आप लोग फेसबुक लॉगिन करते हैं और सिर्फ जो आपने पोस्ट किया है वो आपको नजर आती है, नेक्स्ट टाइम फेसबुक लॉगिन करेंगे नहीं करेंगे? बिकॉज आप ये देखना चाहते हैं कि आपके दोस्तों ने क्या शेयर किया, आपके टीचर्स ने, आपके सीनियर्स ने, आपके जूनियर्स ने क्या शेयर किया। बट यू आर इंटरेस्टेड इन कॉन्टेंट, फेसबुक पे कॉन्टेंट ना हो तो फेसबुक कुछ नहीं है, राइट? सो कॉन्टेंट इज किंग। आपकी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट का फॉर एग्जाम्पल, आपको अपनी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे इन चीज़ों को प्रमोट करना है, इन चीज़ों को एक्सप्लेन करना है कि आपकी यूनिवर्सिटी क्या क्या कोर्सेज ऑफर करती है, आपकी यूनिवर्सिटी के क्या क्या कैंपसेज हैं, आपकी यूनिवर्सिटी का प्रोग्राम क्या है, आपकी यूनिवर्सिटी की फैकल्टी क्या है। ज़्यादा दूर नहीं जाते, कल रात की बात है, मुझे बताया गया सर साहब ने मुझे इन्वाइट किया कि सर हम आपके यहाँ आपके बच्चों को ब्लॉगिंग के बारे में इन्फॉर्म करें, कुछ प्रूस करें। मुझे पता लगा कि मुझे सीख स्कूल सिस्टम से आती है सब कुछ करें, मैंने ये नाम पहले यूज़ किया मुझे नहीं है नाम। सो आई सिंपली ओपन माय ब्राउज़र, मैं टू गूगल सीख स्कूल सिस्टम, मेरे सामने कुछ नहीं आया, मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली कि इस नाम का कोई इदारा दुनिया में एग्जिस्ट भी करता है या नहीं करता। Why? Because आप लोगों ने इस चीज़ का कॉन्टेंट जनरेट नहीं किया, आप लोग एक्सप्रेसिव नहीं है। अगर आप में से कोई एक बच्चा थोड़ा सा हिम्मत करता, थोड़ा सा आगे आता, एटलीस्ट अपना अच्छा सा फेसबुक पेज बना लेते, वेबसाइट नाम बना देते, कुछ नाम करते, काफ़ी सारे बता सकते, या आपके टीचर्स में से आपके फैकल्टी मेम्बर्स में से कोई स्टेप फॉरवर्ड लेता, आगे आता, ये चीज़ करता, आपकी मैनेजमेंट करती, किसी साहब करते या कोई भी लोग करते, तो फिर ये मसला फेस ना करना पड़ता। जब आपको पता होता कि मैं कहाँ जाके बात करता हूँ, आपके बारे में फैसला करते हैं, क्योंकि आप लोग स्टूडेंट आप एग्जाम्पल से बड़ा अच्छा समझेंगे सर भाई, ये बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं, बहुत लाइफ फाइव बच्चे हैं, इतना कमाल कर देते हैं जब भी लिखते हैं, अब साथ भाई पेपर दे रहे हैं किसी भी चीज़ का, फॉर एग्जाम्पल सीएसएस का एग्जाम दे रहे हैं और साथ भाई ने जो ऐसे लिखा है उसमें कॉन्टेंट बिल्कुल फजूल सा है, कोई मार्क्स देगा? आप लोग मैट्रिक के पेपर देने जाते हैं बस ऑनलाइन, हमारे आपको क्वेश्चन आता है कि जी एल ए रफी में जो आती है एल पे नोट लिखी, और आप लोग जो कंटेंट लिख के आते हैं वो अच्छा नहीं है, आपको मार्क्स मिलेंगे? मार्क्स किस चीज़ की बेस पे मिलते हैं? कंटेंट की, इसको जो आपने लिखा होता है उसकी वजह से। और किसी चीज़ को मैप करें कि एक बंदे ने पेपर पे लिखा ही कुछ नहीं, ब्लैंक पेपर छोड़ा है, सो मैम आपको कुछ मार्क्स देगी? जिस बच्चे ने ब्लैंक पेपर छोड़ दिया बिल्कुल, सबसे पहली बात को होना चाहिए, इसके बाद अच्छा होना चाहिए, जब होगा ही नहीं सारे बच्चे ऐसे ही चुप बैठे रहेंगे जैसे भी बैठे होंगे, तो कोई कॉन्टेंट नहीं है। अभी लाइक मुझे इसके बाद गैरिसन जाना है, तो गैरिसन के बच्चे मेरे से पूछेंगे कि जी आप इससे पहले कहाँ गए थे, कैसा स्कूल था? तो मेरे पास एक ही कमेंट्स हो गई यार, मेरे पास कोई कॉन्टेंट नहीं है। कॉन्टेंट इज किंग, चाहे वो बैठे हैं, चाहे आपकी अपने एग्जाम्स हैं या कोई भी चीज़ है, कॉन्टेंट इज किंग। कॉन्टेंट आपके ब्लॉग की जो भी टाइम आप मिलोगे मेरे से उस पर डिपेंड करता है, अगर आप यूनिवर्सिटी का ब्लॉग बना रहे हैं, यूनिवर्सिटी के कैंपसेज कोर्सेज
क्योंकि नंबर फैकल्टी ये चीज़ वहाँ मैटर करती है। अगर आप किसी स्कूल की वेबसाइट बना रहे हैं तो स्कूल का क्रिटिकम नहीं होता, स्कूल का कोई क्रिटिकम नहीं होता, स्कूल का क्रिटिकम उनको जो आपका बोर्ड है उनकी तरफ से ही होता है, स्कूल अपना क्रिटिकम को डिजाइन नहीं करता, बिल्डिंग कॉलेज करते हैं यूनिवर्सिटीज करते हैं। I need no information of curriculum or some school over there. Typical student. नहीं, लेकिन मुझे campuses की बाहर आते हुए था। I want to know कि आप लोगों के कितने campuses हैं। मुझे जानना। पर अगर मैं आपको वहाँ से कहीं कोई बात बताऊँगी, आप मुझे सिर्फ ये बता के कि आप लोगों के चार campuses हैं, ऐसा मसला नहीं कर सकते। सिर्फ इतनी सी information दे। I was ready. I will pay you just for knowing कि आप लोगों के कितने campuses हैं। I was ready for that. तो आपका दिल करता है कि यार मैम आयशा में मैम जर्नलिस्ट हैं या वो मैम आई थी बड़ा अच्छा उन्होंने बात की तो ना बच्चे आइडियालाइज करना शुरू कर देते हैं इस तरह के पेरेंट्स को, तो यार मैंने या मैम आयशा जैसा बनना बड़े होते तो मैंने भी जर्नलिस्ट बनना है। आप किसी न्यूज़ एजेंसी को ज्वाइन कर देते हैं, अब आप वो न्यूज़ एजेंसी कहती है कि यार हमारा पेपर इतना नहीं चलता, हमें बैक पेपर एसेस चाहिए, क्योंकि पेपर बिकता है, पेपर के 10 रुपये होते हैं, वेबसाइट चलती है सर 10,000 में होता है। सो बिजनेसमैन, वो बिजनेसमैन है, वो आपको कहेगा कि नहीं यार गो फॉर इट, वो आपको वेबसाइट बनाने का कहता है। अब आपने उसकी वेबसाइट बना ली है, उसकी वेबसाइट पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या होगी? अपडेटेड न्यूज़। अगर आपके पास रोज़ सुबह जंग अखबार आए और उसमें कोई नहीं खबर ना हो, रोज़ ये लिखा हो कि पाकिस्तान ने चैंपियंस ट्रॉफी जीत ली, और पढ़ेंगे जीत ली यार वो टीम में रखना ही बात है, बस छोड़ दो उस बात को। ये बात करते हुए मैंने इनकी तरफ इसलिए देखा क्योंकि इस बात को बहुत रोलते हैं, इस तरह के लोग होते हैं कि बस एक बार चैंपियंस ट्रॉफी जीत ली अब उसी पर रोते रहे। नहीं, कम भी समथिंग न्यू, उसके बाद दुनिया में बहुत कुछ हो चुका है। अगर आप स्पोर्ट्स ब्लॉगिंग कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो बहुत सारे नए मैचेस हो चुके हैं, आप उनके लिखे नई न्यूज़ को सामने लेके आए। अगर आप लोग न्यूज़ की वेबसाइट नहीं चला रहे बल्कि आप कोई रिटेल की वेबसाइट चला रहे हो, आप में से अक्सर लोगों के जो पेरेंट्स हैं वो बिजनेस में होंगे, किसी के बाद शॉपकीपर होंगे, किसी के बाद किसी होटल में काम करते होंगे या कुछ भी इस तरह के, आपके पेरेंट्स के कुछ के अबा कि अपनी जाती शॉप होगी, मॉल होगा, कुछ भी होगा। सो दे नीड अ रिटेल वेबसाइट कि आप लोग उनके लिए एक रिटेल वेबसाइट डेवलप करें। तो वहाँ आप डेली बेसिस पर क्या चीज़ अपडेट करेंगे? आपकी प्रोडक्ट्स, आपके स्टोर में सिर्फ एक प्रोडक्ट तो नहीं होगी, मल्टीपल प्रोडक्ट्स होंगे, बहुत ज़्यादा होंगे। सो डेली बेसिस पे आप क्या नई चीज़ ऐड कर सकते हैं? नई प्रोडक्ट, नई नई चीज़ें सोचना ये आपका अपना काम है, आप कैसे नई नई चीज़ें ऐड कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप बात करते हैं कि आपने अपने लिए ब्लॉग बनाना, पहाड़ में ही सारी चीज़ें सिर्फ अपने लिए बनाना है, अपनी ज़ात के लिए, जैसे डायरी लिखते हैं हम लोग अपनी ज़ात के लिए, अपने लिए लिखता है, नसीफ साहब किसी के लिए नहीं लिखता। नसीफ साहब को कोई ऑनलाइन स्टोर नहीं बनाना, कोई ग्रॉसरी सेल नहीं करनी, कोई जनाब फैशन एक्सेसरी सेल नहीं करनी, नसीफ साहब अपने लिए लिखते हैं, पर लोग वो अपने लिए लिखा हुआ ब्लॉग पढ़ने आते हैं। तो अगर आप अपने लिए ब्लॉग बनाना है, अब यहाँ आपको जनरेट करने हैं आइडियाज के, आप अपने ब्लॉग में क्या क्या कुछ लिख सकते हैं, कितनी देर तक ये लिखेंगे कि आज मैंने ये किया, आज मैंने ये किया, आज मैंने ये किया। एक टाइम आएगा आपकी ऑडियंस उठता आ जाएगी, ठीक है यार मुझे इंटरेस्ट नहीं है आपने आज क्या किया, मुझे कोई इन्फॉर्मेटिव बात बताओ। इन्फॉर्मेटिव बात ये हो सकती है कि जो आपने आज किया उसका क्रक्स ऐड करना शुरू करें कि आज आपने पूरे दिन में ये एक्टिविटीज की, इससे आपने सीखा क्या, वो दो लाइन्स पढ़ने के लिए वहाँ आएगी आपके पास। पूरे दिन की कार्रवाई तो आपने कर ली, जो भी करना था आपने कर लिया, उससे आपने सीखा क्या, ये चीज ऐड करें अपने ब्लॉग आप पढ़ने लगे। आपके पास किसी बुक का पीडीएफ पढ़ा हुआ है ऑनलाइन या आपकी कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, अपने ब्लॉग पे करें। आपके ब्लॉग पे अगर मुझे पता लगे कि आपके किसी फैकल्टी मेंबर का ब्लॉग है जहाँ पे उर्दू की जितनी क्रिकुलम बुक्स हैं सबके सब अवेलेबल है, क्या मैं उस ब्लॉग को विजिट नहीं करूँगा? ऑब्वियसली करूँगा, वहाँ सबके सब बुक्स अवेलेबल है। मैं मैम आयशा का ब्लॉग क्यों विजिट करूंगा? मुझे पता है पाकिस्तान की जितनी क्रिकेट टीम है सबके प्रोफाइल इनके ब्लॉग पे अवेलेबल है, नया प्लेयर आता है उसका प्रोफाइल भी आ जाता है, पुराने प्लेयर्स का भी है, ताकि मतलब भी होगा, सिखलाइन है मतलब होगा, पुराने लोगों का भी प्रोफाइल उसमें मौजूद होगा। दिस इज द रीज़न कि मैं इनका ब्लॉग विजिट करूँगा। तो इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें आपने कुछ फ्लेवर्स ऐड करने हैं अपने ब्लॉग में, सिर्फ कहानी नहीं लिखनी, उस कहानी को प्रोडक्टिव भी बनाना है दूसरे लोगों के लिए।
अच्छा यहाँ एक टर्म जो आप लोगों को पता होना चाहिए, आप लोग फेसबुक पे स्टेटस देते हैं तो एक नीचे बटन बना होता है छोटा सा, जिसका क्लिक करते हैं तो वो डन हो जाता है। उस बटन पे क्या लिखा होता है जरा आप लोग की मेमोरी चेक कर लें? पोस्ट। सो एवरीथिंग यू राइट एंड यू डू पोस्ट, इस एंटिटी को आप एक पोस्ट करते हैं। आपकी जो पूरी टाइमलाइन है आप उसको ब्लॉग कह सकते हैं, वो पूरे का पूरा आपका ब्लॉग है। उसमें जो एक चीज़ है जो आपने एक टाइम में लिख के पब्लिश की है वो एक पोस्ट है। पीपल ऑफन कन्फ्यूज के उसको एक ब्लॉग कहते हैं। नो, ब्लॉग वो पूरी की पूरी एंटिटी है जिसमें मल्टीपल पोस्ट हैं। एक ब्लॉग में आपके पास हजारों पोस्ट हो सकते हैं। एंटिटी इज पोस्ट, दोनों टाइप्स का पोस्ट है। पोस्ट से मिलके ब्लॉग बनता है। शुरू में एक वैसे ने डेफिनेशन बताई बड़ी अच्छी वेबसाइट की, वेबसाइट इज कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस। इसी डेफिनेशन को अगर हम लेके चले कि ब्लॉग इज कलेक्शन ऑफ पोस्ट, अब डेली पी या दिन में दो दफा तीन दफा जब भी आपको टाइम मिलता है आप कोई ना कोई पोस्ट करते हैं और उन पोस्ट की कलेक्शन आपका ब्लॉग बन जाती है। और वो ब्लॉग आपका एक ऐसा एसेट बन जाती है उसको आप बाद में बड़ी किसी भी मोनेटाइज कर सकते हैं। अच्छा यहाँ कुछ बात है, जैसे थोड़ा सा एडवांस टॉपिक है कि ब्लॉग की क्या क्या टाइप्स हो सकती हैं। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि यार ऐसा क्या लिखूं मैं कि वहाँ पढ़ने आए, तो मैं आपको थोड़ी सी एग्जाम्पल दे देता हूँ ताकि जो बच्चे जरा क्रिएटिव माइंड के हैं और सिर्फ 50 में से 45 नंबर में लेकिन पैदा हो गए बल्कि दुनिया में कुछ करने के लिए पैदा हो गए तो वो कर सकते हैं। एज फार एज मार्क्स आर कंसर्न तो मैं यहाँ एक कोर्स सुनाऊँगा, मे भी आपकी फैकल्टी डिसएग्री करें मेरे से क्योंकि स्कूल में लोग इस तरह की बात करना वैसे अजीब सी बात है कि एक चाइनीज एंटरप्रेन्योर हैं इस टाइम की दुनिया के बेहतरीन लोगों में शामिल हैं जैक मा। वो कहते हैं कि मैं अपने बेटे को कभी भी ये नहीं कहूँगा कि आपको 100% 99 मार्क्स लाने, नेवर, रिलैक्स होके पढ़ो, 98 आते हैं इट्स फाइन, बट यू हैव टू बी अ रीडर। तुम्हें स्पोर्ट्स खेलने हैं, स्पोर्ट्स में रनर अप आना है, आओ, कोई मसला नहीं है। डिबेट करनी है, डिबेट में हारना है, हार जाओ, कोई मसला नहीं है। एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू बी अ लीडर, दैट्स इट, दैट्स द ओनली गोल। 99 या 98 आज से एक साल बाद आप लोगों को भी याद नहीं होंगे। आई वॉज टॉपर ऑफ माई क्लास, किसी को याद नहीं है आज। No one cared about it. I am successful in my business. This is what people do. So you have to be a leader. But agar leader hone ke liye aapko extracurricular activities mein, co-curricular activities mein in hona padta hai, so do it. Hum logon ko sirf pressurize kiya jata hai academia mein rehte hue ki nahi, uske 99 aaya tumhare 99.5 hone chahiye. Last thing. So this is not a race. आप लोगों को पढ़ने हैं, आप लोगों को अच्छे मार्क्स लेने हैं, सब कुछ करने हैं, बट दिस इज नॉट अ रेस। अपनी जो इंटरपर्सनल स्किल्स हैं उन पर भी काम करें। यहाँ बहुत सारे बच्चे हैं कि अगर अभी मैं किसी को भी एकदम से बुलाऊंगा हजरत आप इधर से शीख रहे हैं, 2 मिनट के लिए आपने यहाँ खड़े होकर बात करनी है, नहीं कर पाएंगे बिकॉज इनको कभी इस तरह से ट्रेन किया ही नहीं गया। कल को इनके अब्बा जो हैं वो सारा बिजनेस इनको हैंड ओवर करते हैं पर इनको अपने बिजनेस को लीड करना है, इनको अपने एम्प्लॉय से बात करनी पड़ जाती है, ये तो 2 मिनट से ज़्यादा बोल नहीं पाएंगे क्योंकि स्कूल में इनको सिर्फ ये बताया गया कि जनाब आपने 99 मार्क्स कैसे लेने, ये किसी ने नहीं बताया पब्लिक स्पीकिंग कैसे करनी, अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस कैसे रखनी है, अपनी प्रोफाइल कैसे मेंटेन करनी है, अपनी पर्सनैलिटी कैसे मेंटेन करनी है, किसी से कैसे बात करनी है, कब आपकी आवाज़ नहीं सुनी, कब आपकी आवाज़ हाई होनी चाहिए, ये बात किसी ने नहीं बताई स्कूल में। एंड दिस इज व्हाट द पर्पस ऑफ स्कूल, दैट्स नॉट माई टॉपिक राइट नाउ बट आई हैड टू टेल यू दिस बिकॉज आई एम टॉकिंग टू यंग जनरेशन, मुझे ये बताना है आप लोगों को। तो आप लोग, अच्छा मैंने ये बात की आपसे काफ़ी बच्चों को बड़ी अच्छी लगी होगी, वो यार सबको बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, हमारी टीचर ऐसी बातें बताती नहीं है, स्कूल में थोड़ा बोर्ड सा एनवायरमेंट होता है, ये थोड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, ऐसे टीचर होने चाहिए, इस तरह की बात अभी किसी बच्चे के जहन में चल रही है। सो सिंपली गो हैव योर ब्लॉग, राइट दिस ऑन योर ब्लॉग, लोग आपका ब्लॉग पढ़ने आएंगे, आप ऐसी बात अपने ब्लॉग पर लिखें कि लोग आपका ब्लॉग पढ़ने आएंगे। एक एग्जाम्पल दे दिया, ये एग्जाम्पल बिल्कुल सेटिस्फाई करेंगे हमारी फर्स्ट कैटेगरी को, द रॉक। रॉक वो बंदा होता है जो माशरे की जो आपकी स्टीरियोटाइप्स चल रही हैं, जो नॉर्म्स चल रही हैं उनको ब्रेक करता है, कहते हैं नहीं मुझे ऐसे नहीं करना, अभी तक ये चल रहा है मुझे ये नहीं करना, इज रेबल, उससे बाहर आता है और उसके अगेंस्ट कुछ लिखता है। जब आप किसी भी सिस्टम के अगेंस्ट बात करते हैं लोग आपको पढ़ते हैं, मशहूर ज़माना शेर है बदनाम अगर होंगे तो क्या नाम ना होगा। सो दिस इज व्हाट रॉक डू, सिस्टम के अगेंस्ट जाके लिखता है। आप डिफरेंट पॉलिटिकल वेबसाइट्स पढ़ें तो आपको नजर आएगा कि वज़ीर आज़म के खिलाफ लिखा जा रहा है, किसी भी सिचुएशन के खिलाफ लिखा जा रहा है, तो वो इस तरह रेबल एक्चुअली।
अगर आप मुझे इस माइंड का है वो ब्लॉगिंग में आना चाहिए आना चाहता है तो उसकी कैटेगरी ब्लॉग होगी। यहाँ तक समझ आती है? ये पहली वाली सारी बात किसी की तमीज थी कि अगर आप इवन स्कूल सिस्टम के अगेंस्ट जाके लिखना चाहते हैं कि यार ये क्या चल रहा है यहाँ पर, ये क्या हो रहा है, बच्चों को ये सिखाना चाहिए, ये क्या सिखा रहे हैं, अल्फा बीटा गामा पढ़ा रहे हैं, सबने पढ़ ही लेना। ठीक है, स्कूलिंग इस काम के लिए नहीं होती, स्कूलिंग आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए होती है, आपकी इंटर पर्सनल स्किल्स डेवलपमेंट के लिए होती है। इस चीज़ को लिखे ना फिर, ये डब्बा बैग दिमाग कवर में कीड़ों को नहीं खिलाना, इसको खोलना है, इसको यूज करना है, उसको यूज करके दूसरों को भी बताना है कि भाई मैंने यूज किया। सो इफ यू बिलोंग टू दिस कैटेगरी यू आर अ डॉग एक्चुअली। बस अगर आप डॉग नहीं है, बड़े मतलब सिंपल से शायद से मुस्लिम से बोले वाले से मुस्लिम से बच्चे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, गैस क्रॉसिंग अलाउ कर सकते हैं। दिस इज व्हाट शाहरुख, मैंने लोगों पर आपको स्टडी किया तो मुझे पता लगा कि ये लोग ये करते हैं, ये लोग क्या करते हैं, ये खुद नहीं लिखते, बड़े खराब लोग हैं ना सर, ये खुद नहीं लिखते, ये लोगों को इनकरेज करते हैं कि आप लिखें और लोग इनके ब्लॉग पे आके इनका इसी सा टूल यूज़ करके इसी मीडियम यूज़ करके वहाँ से आके लिखते रहते हैं। इससे होता क्या है कि वो लोग जो आके लिखते हैं आई एक्सपेक्ट कि आप लोग लिखते हैं तो वो लोग भी ग्रो करते हैं और शाहरुख भी ग्रो करता है, और जब शाहरुख ग्रो करते हैं तो अल्टीमेटली आपकी आई टी इंडस्ट्री ग्रो करती है, जब आपकी आई टी इंडस्ट्री ग्रो करती है तो आपकी कंट्री ग्रो करती है। सो दिस इज अ चेन। इसकी छोटी सी एग्जाम्पल, मलेशिया इस टाइम अच्छी इकोनॉमिकली रिच स्टेट्स में से एक स्टेट है, राइट। अभी मैं किसी को कहूँगा कि यार मलेशिया का टिकट पकड़ो जाओ तो वो हंस के जाएगा, खुशी खुशी जाएगा, वाओ आई एम गोइंग टू मलेशिया। व्हाई? बिकॉज़ दे आर इकोनॉमिकली सुपीरियर ऑन द अदर, दिस इज द रीजन। और मलेशिया इकोनॉमिकली सुपीरियर कैसे है? एनीवन नोस? समवन फ्रॉम फैकल्टी, एनी गेस कि मलेशिया क्यों रिच है, क्या किया मलेशिया ने ऐसे? एनी गेस? आंसर आ चुके हैं हमारे डायरेक्टर की तरफ से कि मलेशिया में एक ट्रेंड है कि उनका 5 साल का जो बच्चा है ना, वो जैसे ही बोलना सीखता है वो लिखना भी सीखता है, और वो लिखना अधिक पे नहीं सीखता, मतलब रुपये तरह जी लिखना भी सीखता है, वो एक्चुअल जो राइटिंग है आपकी राइटिंग स्किल्स पे काम होता है, बेटा अच्छा ऐसे कैसे लिखते हैं, उसको चाहे रुपये तरह जी में लिखना नहीं आता लेकिन उसको वो सारी की सारी टिप्स असबर हैं कि अच्छे ऐसे में क्या क्वालिटीज होती हैं, अच्छे ब्लॉग में क्या क्वालिटीज होती है, वो अपने 5 साल के बच्चे को सिखाते हैं सब कुछ, और वो बच्चा जब 5th क्लास तक जाता है तो वो एक अच्छा ब्लॉगर होता है। जब वो अच्छा ब्लॉगर होता है तो ऑल ओवर द वर्ल्ड किसी भी कंट्री की वेब ब्लॉगिंग या वेबसाइट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड हेट हैं वो मलेशिया की, और मलेशिया के GDP का एक बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ इस चीज़ का, और हम आज तक एटम बम बना रहे हैं, ठीक है, हमें अपना GDP एटम बम से जनरेट करना है, या वी आर एन एग्रीकल्चर कंट्री, तो एक कंट्री अपने बच्चों को सिर्फ एजुकेट कर रही है कि आप लोगों को ब्लॉगिंग करनी है, उनके बच्चे ब्लॉगिंग कर रहे हैं, उनके बच्चे ब्लॉगिंग से ना सिर्फ खुद कमा रहे हैं अपनी फैमिली को सपोर्ट कर रहे हैं, दे आर सपोर्टिंग देयर कंट्री। इस चीज को इस स्कोप पे जाके सोचें कि सिर्फ आपके एक अच्छा काम करने से आपकी कंट्री ग्रो कर सकती है, इस चीज को बिल्कुल भी लाइट नहीं लेना। आप शुरू करती हैं, आप किसी आपको देख के आपकी क्लास में शुरू करते हैं, उनकी क्लास में देख के आपके भाई शुरू करते हैं, आपके भाई को देख के उसका क्लास में शुरू करते हैं, एक चेन स्टार्ट हो जाती है। और ये चेन अगर मैं फर्ज करूँ कि जी आप एक माह में $200 अर्न कर सकते हैं ब्लॉग में, वैसे एक रफ फिगर दिया, एक्चुअल फिगर मैं आपको एट दी एंड ऑफ सेशन बताता हूँ कि आप एक्चुअल फिगर क्या अर्न कर सकते हैं। तो यू गॉट $200 एट दी एंड ऑफ मंथ, आपने $200 कमाए, आपके दोस्त ने कमाए, 10 लोगों ने कमाए, इन 10 लोगों ने आगे 10 लोगों का एजुकेट किया, उन 10 लोगों ने आगे 16 लोगों को एजुकेट किया, चेन चलना स्टार्ट हो गई। आई एक्सपेक्ट के पाकिस्तान में 1 लाख लोगों ने ब्लॉगिंग स्टार्ट कर ली, सिंपली 1 लाख को 200 से मल्टीप्लाई कर दिया, एंड आई एम टॉकिंग इन डॉलर्स नॉट इन पाकिस्तानी। तो आपकी कंट्री को इतने सारे डॉलर कुछ किए बगैर सिर्फ थोड़ा सा दिमाग और कीबोर्ड चला के मिल रहे हैं, उसमें क्या बुरी बात है? आपको फेम मिल रहा है, आप एक अच्छे ब्लॉगर हो, कल को आप इस तरह के किसी सेशन पे प्रेजेंट कर रहे हो, आप नहीं हो नॉर्मल रोज नॉर्मल, आप कहीं भी जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल उमेर आते हैं मेरे पास, उमेर आके मुझे कहते हैं कि असलाम आई एम उमेर, आई डोंट नो, आप लिखते हैं, आपकी प्रेजेंस है, लोग आपके नाम को जानते हैं, आप सिंपली अपने प्रिंसिपल के पास भी जाके कहते हैं सर, सर आप मैं लाइक आप सर उठते भी नहीं आपसे,
बिकॉज उस नाम को दुनिया जानती है, नाम पूरी दुनिया में फिर है। मेरा जाती तौर पे, क्योंकि मैं वैसे अपना पेन नेम किसी को नहीं बताता, बट ही डिड दैट, इस पे खैर बाद में बात करेंगे। तो मुझे लोग हामिद सईद के नाम से कम जानते हैं, देयर आर वेरी फ्यू गाइस हु नो मी बाय माय एक्चुअल नेम। मैं कहीं भी जाऊँगा मुझे सिर्फ ये बताना हो कि मैं चाहूँगी ये बंदा मुझे जाने, एक वेबसाइट जो कि बिगनर्स को भी और वो ब्लॉगर्स छोटे बड़े एस्टैब्लिश ब्लॉगर्स हैं उनसे अपने ब्लॉग पर राइटिंग करवाते हैं कि जी आप आए और आप आके हमारे ब्लॉग पर लिखें। एक ऐसी वेबसाइट है जो कि गेस्ट हाउस वेबसाइट है और आप लोग डेली उसको यूज करते हैं बट आपको नहीं पता, और उस वेबसाइट का नाम है फेसबुक। फेसबुक क्या करती है, फेसबुक अपना कॉन्टेंट जनरेट करती है? नहीं, फेसबुक पर कॉन्टेंट कौन जनरेट करता है? आप लोग, आप गेस्ट हैं फेसबुक के, आप गेस्ट के तौर पर जाते हैं, जाके अपना कॉन्टेंट वहाँ डालते हैं। और आप में से किसी बच्चे को आइडिया है कि सिर्फ आपके फेसबुक यूज करने की वजह से फेसबुक कितने पैसे कमाती है? फेसबुक इस टाइम दुनिया की 10 बड़ी कंपनीज में से बिलियंस ऑफ डॉलर्स। और इसकी छोटी सी एग्जांपल के फेसबुक के ऑनर हैं, सीईओ हैं, उन्होंने पिछले चंद माह में अपनी बेबी के पैदाइश में 95% शेयर सेल कर दिए फेसबुक, सेल चैरिटी को सेल कर दिया, चैरिटी में दे दिया। उस बंदे की सेल पर कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास इस टाइम 100 रुपये है और आपको मैं कहूँ कि 95 रुपये बेटा चैरिटी में दे दो, तो आपकी सेल पर कोई फर्क ना पड़े। हाउ इज इट पॉसिबल? ये पॉसिबल है तब जब आपके पास जो एक्चुअल अमाउंट पड़ी हो बिलियंस में पड़ी हो, जिसमें से आप 95% दे भी देंगे, बाकी का 5% आपको देना होगा, तब पॉसिबल है। 100 रुपये में पॉसिबल नहीं है। सो किया क्या उन लोगों ने, गेस्ट होस्ट ये लोगों को अलाउ किया कि जी आए और हमारे लिए लिखे, लोगों ने उनके लिए लिखा, लोगों के लिखने की वजह से उनका बिजनेस ग्रो कर गया। तो अगर आपने से कोई बच्चा बहुत स्मार्ट है, ओवर स्मार्ट है, तो मैं उसको रिकमेंड करूँगा कि वो ये करे। मुश्किल है, लेकिन मुश्किल तो गवर्नमेंट टॉप करना भी है, मुझसे काफ़ी बच्चे सपना लेकर बैठे हैं गवर्नमेंट टॉप करना है ना, किसी ने तो करना होगा, वो भी मुश्किल है, उसके लिए एफर्ट कर रहे हैं। The next one is crash test dummy. Crash test dummy में ये होता है कि आप ना कोई नई बात करते हैं, बिल्कुल नई बात जो उससे पहले किसी ने नहीं की होती। If you guys know that term, surely पंजाबी टर्म है, एक पटाखा सा होता है जो कि आप चला देते हैं, बस शादी ब्याह का मुंडन बढ़ा सकता है। तो ये वो बंदा होता है कि जो बस बिल्कुल नई आउट ऑफ द बॉक्स बात करता है और खुद ही उसका कन्फ्यूजन भी बता देता है, यार मैंने ये जो नया पटाखा चलाया है इसका मतलब ये, खुद ही सवाल, खुद ही जवाब। और फिर उसके बाद होता ही है कि जब वो खुद ही जवाब देता है तो लोग आके कहते हैं कि यार आपने डिसीजन कैसे ले लिया, और लोग डिसाइड नहीं करते हैं। तो लोग डिसाइड नहीं करने के लिए इतना लंबा मजबूत लिखते हैं, उसको कॉन्टेंट मिल जाता है। जानबूझ के ऐसी बातें करते हैं कि लोग उनसे डिसएग्री करें, जब लोग डिसएग्री करते हैं तो उनको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, उनको कॉन्टेंट मिल जाता है, उनका जवाब चलता है। लेकिन थोड़ा बहुत रिलेटेड है और के साथ, और किसी तरह की हरकतें करता है। और कैश टेस्ट अभी भी ये करते हैं कि कैश टेस्ट अभी में ये है कि आप उनसे एक नई टर्म क्वाइन कर क्रॉस करते हैं, फ्रॉड किसी एग्जिस्टिंग सिस्टम के खिलाफ आते हैं। भाई इसमें इसमें आप लोग क्या करते हैं कि किसी सिंपल सी कैटेगरी को हिट करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने ग्रॉसरी का स्टोर बनाया हुआ है या आपने किसी और चीज़ का स्टोर बनाया हुआ है, तो आप उस कैटेगरी पर बात करें। स्पोर्ट्स के बीच है, इवेंट ब्लॉगिंग, इवेंट शो एवर बीच है एक कैटेगरी है जिस पर आप देख सकते हैं, या स्कूल एक पीस है स्कूल पे आप लिख सकते हैं। वैसे ही किसी बच्चे के जन्म खुराबा की एरिया तैयार, मैं ऐसा करता हूँ धर्मोरी में जितने स्कूल है ना सबको लिखना आता हूँ, सबको एड्रो लिखता हूँ, मैंने सारे स्कूल लिखे पैसे मेरी बहन पढ़ती है, फीस मेरा भाई पढ़ता है, सीख में मम्मी पढ़ता हूँ, गैरी सर मेरे घर में आया बेटा पढ़ता है, मैं लाहौर के सारे स्कूल को जानता हूँ या जानती हूँ, तो मैं ऐसा करता हूँ मैं लाहौर के सारे स्कूल की लिस्ट बनाता हूँ, सबके बारे में ना अपना तबसरा लिखता हूँ। वो तबसरा पढ़ने आएंगे लोग, बिल्कुल आएंगे, लेकिन मैं नहीं जानता था कल रात तक किस बच्चे है, मैं अगर आज जाते जितने मतलब कि नसीब ये कहता है कि ऐसा स्कूल है तो लोग पढ़ेंगे। सो दिस इज दिस, आप किसी एक स्पेसिफिक कैटेगरी को जाते हो, दैट कैन बी स्कूल, दैट कैन बी इवेंट, दैट कैन बी योर
शॉपिंग वेबसाइट्स, अभी भी अगर कुछ बच्चों को मतलब देयर आर वर्ड वी के शॉपिंग वेबसाइट है, वहाँ पे आप ऑनलाइन से परचेज कर सकते हैं. सो देयर आर बेसिकली इंग्लिश में डील कर रही है और नीचे इलेक्ट्रॉनिक्स राइट. तो नेक्स्ट गिवर, गिवर की मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दी कि अगर आपके पास पीडीएफ बुक्स पढ़ी हैं, सॉफ्टवेयर पढ़े हुए हैं, कोई भी ऐसी चीज पढ़ी है जो आप अपने फैमिली के साथ शेयर कर सकते हैं. आपको लगता है कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का सेटअप पड़ा है या विंडोज का सेटअप पड़ा है, इस तरह की किसी चीज़ का सेटअप पड़ा है, बड़ी हाई डिमांड भी होती है ये चीज़ें. वॉइस लोग बैठे हैं, वॉइस एक्सर काम भी होता है यार, और जरा गेम का सेटअप देख जरा, गर्ल्स की कुछ गेम होती है स्पेसिफिकली यार, वो देना ये करते हैं, कोई मूवी देना, इस तरह की चीज़ें जो आप लोगों ने एक दूसरे के साथ शेयर करनी होती हैं यार, वो बना नोट्स देना पी डी एफ में या मैं लैपटॉप में बैठ के पढ़ लूँगा वो देना. सो द वन हु गिव थिंग्स every post, कोई भी bonus चीज ये मेरे blog पे हो, ये सारी चीज़ें आपको free में मिल जाएंगी. CSS करना, CSS की सारी books free मिल जाएगी. EMS करना, EMS की सारी books free में मिल जाएगी. टीचर करना, टीचर करने के लिए जो भी यूनिट्स हैं वो सारी books मेरे blog पे मिल जाएंगी. तो अगर आप इस तरह का काम करते हैं तो यू आर गिवर, ये प्रॉब्लम भी टाइप. देन इसी का एक दूसरा एंगल, आप ऐसा करते हैं कि आपको पता है कि इस एरिया में जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ आज 20% ऑफ है. आप ये इन्फॉर्मेशन की वेबसाइट पर वो कहेंगे वो वहाँ से नंबर वन 20% ऑफ होता है, वो भी तरफ मेरा दिमाग है अगर 20,000 रुपया दे के खाना करूँ, अगर मुझे 20% ऑफ में वो 18,000 में मिल रहा है तो उधर ही जाऊँगा ऑब्वियसली, 2,000 बचा है मेरा, 2,000 किसी और काम आ जाएगा राइट. तो आप इस तरह की इन्फॉर्मेशन अपनी वेबसाइट पर दे सकते हैं कि जनाब यहाँ आज ऑफ चल रहा है, यहाँ ऑफ चल रहा है, ये कूपन यहाँ चल रहा है, ये डिस्काउंट यहाँ चल रहा है, यहाँ 10% फ्री मिल रहा है, इस स्कूल में इतना स्कॉलरशिप मिल रहा है. स्कूल की साइड पर सोच रहे हैं आप स्टूडेंट्स हैं, स्कूल की साइड पर आपका दिमाग ज़्यादा चल सकता है कि जिस सीख स्कूल सिस्टम में है ना वो 90% से बहुत मार्क्स वाले बच्चों को 100% स्कॉलरशिप दे रहा है. ये बात जब तक आप बच्चों को नहीं बताएंगे उन्हें कैसे पता लगेगी, नहीं पता लगेगी. तो अपना ग्रॉप है उस पर दरभंगा में जितने भी स्कूल्स हैं वो लोग जो जो स्कॉलरशिप दे रहे हैं वो डिस्काउंट करेंगे, सिंपल वो करेंगे आपका ग्रॉप ऑब्वियसली करें. आपकी टारगेट ऑडियंस क्या है, स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स, देयर यू आर मिस्टेकन. मैं चाह रहा था कि बच्चा मुझे यहाँ रोकेगा लेकिन बच्चे मैम बहुत ही ठंडे हैं वैसे, थोड़ा बोलते नहीं है, मतलब डरा के रखा होगा क्योंकि बोलना चाहिए सर जी सर. आप लोग बोल सकते हैं, कोई मसला नहीं है, कोई नहीं मारेगा आपको यहाँ पे, ये स्कूल नहीं है, मेरे हाथ में कोई स्टेट नहीं, आपको इंटरेक्ट करें. आप लोगों को यहाँ मुझे बताना चाहिए था कि सर नहीं, इसकी ऑडियंस स्कूल गोइंग बच्चे नहीं है, इसकी ऑडियंस उनके पेरेंट्स हैं, बच्चे को एडमिशन उसके पेरेंट्स को देते देना होता है, करेक्ट करना था. आप लोगों ने किया नहीं, बच्चा खुद तो नहीं आता. आपके पास कभी ऐसा होगा वन क्लास में बच्चा कुछ चर्चा किया है मैम मैंने एडमिशन देना मुझे एडमिशन देना, ऐसा नहीं होता. इसके पेरेंट्स आते हैं, पेरेंट्स बताते हैं कि मैम ये है वो है, ये हमारे फाइनेंशियल आते हैं कारण हमें थोड़ा सा कंसेशन दे दें, डिस्काउंट दे दें, स्कॉलरशिप दे दें, इस तरह की बातें पेरेंट्स करते हैं. थोड़ा जाग जाए, मुझे पता है आपने पेपर लिया, बट पेपर टफ था आज का, वैसा नहीं था फिर तो जा सकते हैं. ऐसा क्या किस किस सब्जेक्ट का पेपर था, पाँच स्टडीज का, तो बड़ा मतलब मीठा मीठा सा आसान सा पेपर होता है, हलवा सा ऐसा ही है ना, नहीं ऐसा नहीं है अच्छा जैसे वो टीचर डिसाइड नहीं कर रही है तो होता है, पाँच स्टडीज का सामने होता है. सो कितने घंटे का पेपर था, आपको यहाँ बोलने का कुछ नहीं कहा, आपने बैठ के सुनना है सिर्फ इंटरेक्ट करना है. अच्छा नेक्स्ट कौन सा आप बोलो, तो फिर तो पूछो ना, आज तो आपको मतलब पार्टी करनी चाहिए जनाब, पेपर खत्म हो गए, एंजॉय करें, चले गए, आपके लिए तो आज बड़ा अचीवमेंट है पेपर खत्म हो गया. अब पेपर खत्म हो गया तो ये टाइम वेस्ट नहीं करना, इस तरह की कोई एक्टिविटी कीजिएगा, अपने इंटरपर्सनल स्किल्स पे काम कीजिएगा. सो लेट्स मूव टू नेक्स्ट कैटेगरी का गाइड. आपके स्पेशली मैम ये आप लोगों के लिए होगा कि आप लोग टीचर्स हैं, आप बच्चों को गाइड कर सकते हैं हाउ टू डू दिस, हाउ टू डू दैट, अच्छी डिबेट कैसे करनी है, अच्छा ऐसा कैसे लिखना है, बोर्ड में पोजिशन कैसे ली जा सकती है, टिप्स ही आप लोगों को पता है, आप लोग गुरु हैं इस चीज़ में. ये मेरा डिपार्टमेंट नहीं है, ये इनका डिपार्टमेंट नहीं है, ये आप लोगों का डिपार्टमेंट है, आप वो लोग हैं जो सोने को कुंदन बनाते हैं. सो ये आप लोगों का काम है, लेकिन आप लोग ये काम अभी कर रहे हैं स्कूल में. अब एक बच्चा है बेचारा वो सीख की फीस अफोर्ड नहीं कर सकता, फॉर एग्जाम्पल वो पैसा पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ता,
आपका अगर ब्लॉग हो ऑनलाइन जिससे कोई भी बच्चा आगे पढ़ ले, ये अच्छी बात नहीं है? आपने पैसिव ऑफ टाइम बहुत मेहनत करके कुछ चीज़ें सीखी हैं, सो यू हैव टू गिव दोस थिंग्स टू पब्लिक, ये आने वालों को भी जिंदगी उनकी आसान हो जाए। अगर आप इस तरह की कोई कैटेगरी से करते हैं तो आप गाइड हैं, आपकी राय उसमें एक ऑथेंटिसिटी रखती है, आप लोग कभी गाइड नहीं बन सकते क्योंकि आप कोई बात करेंगे आपकी बात में ऑथेंटिसिटी नहीं है, आपने खुद क्या किया? बट योर फैकल्टी कैन बी अ गाइड, आई कैन बी अ गाइड। सो वो लोग जो किसी भी फील्ड में ऑथेंटिसिटी मेंटेन कर चुके हैं, उनकी जो वैल्यू है उस फील्ड में, वो लोग अपना गाइड ब्लॉग मेंटेन कर सकते हैं। Programming skills, computer programming, I'm already on that. So I have a blog for computer programmers, so I will guide them to the computer to switch on karne se leke usme ek bahut zabardast kisam tak ka software banane tak step by step kaise chale. So this is a guide. Everyone who does such kind of blogging is a guide. Kya hua mat? Acha ye Umar bolo bolte sir mile jaise ki tumne baat ko lambi baatein kar liye aapko chemistry ho jate hai aur khatam karna hai. कुछ लोग पूरा मजमून लिखने बैठ जाते हैं, पूरी डिटेल बताएंगे, इवन ये भी बताएंगे मेरे फ्रेंड ने पिंक कलर के एक्सप्रेस में। तो इस तरह के जो लोग होते हैं इनको मॉबर कहते हैं, और लेट मी टेल यू कि ये चीज भी ऑनलाइन लोगों की टेंशन गेन करती है। मेरा पीपल के जो अडल्ट सेंटेंस पसंद नहीं करते, उनको चाहिए होता है कि जनाब उसे ना एक्सप्लेन करके लगते मुझे समझ आए। देर आर स्टूडेंट्स लाइक दिस, उनको फटाफट बता देना कि अच्छा क्या करना है, उनको नहीं समझ आए, कहते हैं मुझे सही सुन जाएंगे आराम से, फिर उनको समझ आते हैं। ये लोग बेसिकली मॉबर होते हैं, ये साइकी है, आपने साइकी को लूज करना शुरू करती है बोथ ऑफ द साइड्स, तो मैं ये सोच रहा था कि ऐसा क्या करवाया जाए कि आप लोग दोबारा से कम बैक कर सकें सेशन में। तो क्योंकि साथ साथ आप एनर्जी लूज कर रहे हैं तो हम थोड़ा सा एनर्जी गेनिंग जो एनर्जाइजर होते हैं वो कर लें, इससे थोड़ी सी रिफ्रेशमेंट भी हो जाएगी, थोड़ा सा प्रेजेंटर को भी सांस लेने का मौका मिलेगा और फिर आप लोग वापस कम बैक भी कर सकेंगे। तो एक छोटी सी एक्टिविटी हमने करनी है जिसमें हम साउंड प्रोड्यूस करेंगे अपनी फिंगर्स को यूज़ करते हुए, आप लोगों ने मेरा साथ देना है और मेरे साथ साथ वैसे ही करना जैसे मैं कर रहा हूँ। मैं काउंटिंग करूँगा, थ्री में हम स्टार्ट करेंगे और आप जैसे ही थ्री में बोलूँगा तो आपने मेरे साथ मुझे स्टार्ट कर देंगे। 1 2 3 एक फिंगर के साथ, नाउ विद 2 fingers, 3 fingers, 4 fingers, now we can talk. एक आप इनसे ये पूछे कि ये लोग क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, काफी देर से प्रेजेंटर हमारी कोशिश कर रहे हैं कि आप लोग कुछ बोल रहे किसी वर्ड की डिस्क्रिप्शन उसे कह रहे हैं कि यार ये चीज हमें समझ नहीं आई, आप काइंडली एक्सप्लेन कर। आप मुझे ये बताएं कि आप क्या बनना चाहते हैं, आपने खुद तो सोचा होगा। एयर होस्टेस का नाम, एयर होस्टेस क्या कहते हैं क्या
बताइए आप क्या बनना चाहते हैं। आप और इसके अलावा जो और स्टूडेंट्स हैं जिनके सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहते हैं उन्हें बड़े ही अच्छे तरीके से गाइड किया जा सकता है। आपसे इंटरेक्ट करने के लिए कहा जाता है तो बोलें, बिल्कुल खामोशी तरह बैठे रहे, हम लोग कुछ नहीं कहते, कुछ भी नहीं कहते। आप जो क्वेश्चन आपका दिल करता है आप क्वेश्चन रेज करें और इंटरेक्ट करें, बिल्कुल खामोशी तरह बैठे रहे। ऐसे आप लोग भी रिफ्रेश रहेंगे, हम लोग भी फ्रेश रहेंगे, ठीक है। आपको बहुत सारे यूनिट्स
किसी तरह का होगा, उसमें न्यूकमर्स भी देखेंगे, उसमें एक्सपर्ट्स होते हैं. नॉट फॉर स्टूडेंट्स बट चूँकि हमारे पास कुछ सीनियर लोग भी बैठे हैं सेशन में, तो उनके लिए कुछ मार्क्स होना चाहिए. दिस इज फॉर सीनियर्स. कुछ कैटेगरीज है जिनको ना पसंद है, पसंद जाते हैं कि कैटेगरीज में काफ़ी बात हो गई है. इंस्टीट्यूट से आप हम कवर कर सकते हैं, पॉलिटिक्स पे कर सकते हैं. पॉलिटिक्स में है किसी का इंटरेस्ट, किसी को 5 साल अच्छे रखते हैं या 20 साल अच्छे रखते हैं या 45 साल या कोई भी साथ, ऐसे किसी किसी को साथ कैटेगरी नहीं करना है. पार्टिसिपेट करते हैं हमारे लिए चाहिए. स्पोर्ट्स में अच्छा, किसी का आर्मी में जाने का मूड है इंडिया के पीछे, आपको देखे मुझे लग रहा है कि आपने पहले मार किया फिर ना किया, तो ये आर्मी वालों का एटीट्यूड होता है यस सर नो सर, दो ही बातें आती हैं, तीसरी बात तो नहीं आती. टेक्नोलॉजी जो साइड के आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, जैसे कि आपको टेक्नोलॉजी में जाना है, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जॉब बना सकते हैं. आपके बहुत ज़्यादा फैमिली ऐसे होगी जिनको नहीं पता कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आगे क्या क्या स्टेप्स हुए, तो आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते हैं. बट आप फॉर एग्जाम्पल साथ ही अभी आपको कहा कि आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आते नहीं है, उनसे ले सकते हैं. तो आप इस सेशन के बाद उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ, आपको थोड़ी सी पूछ लेते हैं कि बेटा सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनने का ये रोड मैप होता है. अब रोड मैप आपने इनसे सुनिए, आप आते हो जॉब पर जाकर सिंपली वो रोड मैप देखते हैं, वो कुछ होगा बताओ, कोई 100-200 लोगों का वहाँ पर बता होगा. How to and tips, okay, how to install Windows, how to install Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, how to use Adobe Photoshop, how to use Paint, how to play some games, there are many things you can do. Reviews. Achha, reviews is the work that you are doing right now. Don't do anything. Simple Facebook page. Yes. सीख का फेसबुक पेज है अभी नहीं, आपने देखा चल फैकल्टी को नहीं पता नहीं वैसे, तो फर्ज कर लेते हैं कि है, फर्ज कर लेते हैं है. अब सीख आप लोगों का अपना स्कूल है राइट, तो आपके जहन में उसके हवाले से कुछ रिव्यूज होंगे, कुछ अच्छे होंगे, कुछ बुरे होंगे, कुछ सीख होते हैं. फेसबुक पे ना एक रिव्यू का ऑप्शन होता है जिसमें आप किसी भी जगह को, किसी भी पेज को 1 to 5 रेट कर सकते हैं. सो सिंपली गो टू फेसबुक, सर्च करें सीख स्कूल सिस्टम, पेज आएगा आपके सामने, उस पेज को ओपन करें, रिव्यू के सेक्शन पे जाएं, और जो आप अपने स्कूल के बारे में सोचते हैं ना, अच्छा बुरा भला जैसा भी है, ये लोग बहुत तंग करते हैं आपको, राइट इट देयर, क्योंकि पूरी दुनिया को पता लगे ना कि सीख के बच्चे सीख के बारे में क्या सोचते हैं. बताएं पूरी दुनिया को, मुझे नहीं पता, मैं रात को अगर वेबसाइट विजिट करता रहा मुझे नहीं मिली, फिर फेसबुक पेज सर्च किया, सो जो फेसबुक पेज मुझे मिला वो अपने स्कूल के बारे में आपने एक पेज लिखना है, जैसे मेरा स्कूल अच्छा है, बुरा है, छोटा है, बड़ा है, गंदा है, जैसा भी है, माय स्कूल पे पेज लिखना है राइट. और ये पेज आपने अपनी फैकल्टी को सबमिट करवाना है, दिस इज योर असाइनमेंट नाउ. आई एम देयर विद द टीचर्स, फीलिंग आई फील इट ना, यहां पर टीचर्स बैठे राइट. तो ये काम आप लोगों ने करना है, ये काम है जो आप अभी कर सकते हैं. ब्लॉगिंग में अभी आपको ट्रेन करना पड़ेगा, फिर आप ब्लॉगिंग कर लेंगे, करने में कोई ट्रेन देने की जरूरत नहीं. दिस इज अ स्टेप टुवर्ड्स ब्लॉगिंग, कि आप एग्जिस्टिंग चीज़ों को रिव्यू करें, ठीक है चाहिए पेज है, मैंने ये जगह विजिट की है. फॉर एग्जाम्पल आप लोग ऐसे कोई बच्चे पीसी गए हैं, ठीक है पीसी, आप गए पीसी का गाना आपको कैसा लगा, अच्छा लगा आपको, इतना ही बुरा लगा, ठीक है. तो इस चीज़ को लिखे यहाँ जाके कि मैं पीसी गया दिल्ली में, तो जनाब बहुत बुरा खाना था, कोई प्लेस नहीं था उस खाने का, जनाब बुरा रहा, तो ये चीज़ रिव्यू है. आप क्या कर सकते हैं, आपने कोई किताब पढ़ी, हैरी पॉटर पढ़ लिया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और कोई और बुक पढ़ ली, कोई अपने कोर्स से रिलेटेड बुक पढ़ ली,
आप उस पर रिव्यू लिखें, उसका बुक का टुकड़ा बताएंगे, मैंने ये बुक पढ़ी इस तरह की थी, मुझे इसमें ये अच्छी चीज़ें लगी, ये चीज़ें बुरी लगी, ये आप कर सकते हैं। लास्ट बट नॉट द लीस्ट इवन ब्लॉग, जिसके लिए हम लोगों को आपको आज ये सारी इवन ब्लॉगिंग ये होती है कि आपके नज़दीक बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, हम लोग जैसे पश्चिम पाकिस्तान में रहते हैं जहाँ 365 दिनों से 364 दिन छुट्टियाँ होती हैं, हर एक दिन बचता है वो हमारी बर्थडे का होता है, हम बस छुट्टी कर लेते हैं। तो पहले हमारी ईद की 4 छुट्टियाँ होती हैं, फिर बड़ी ईद की 6 छुट्टियाँ होती हैं, फिर जहाँ तो नमस आ जाती है, फिर चेस्ट नंबर आ जाती है, फिर पैदल से फोर हो जाते हैं, फिर नामकर पैदा हो जाते हैं। सो अब मैस ऑफ हॉलीडेज वी हैव अ लॉट ऑफ वेकेशंस, ठीक है, सारा साल हम लोग यही काम करते हैं, 3-3.5 माह की हमारी समर वेकेशन होती है, इन शॉर्ट हम सारे साल में कुछ ही नहीं करते, हम सिर्फ छुट्टियाँ करते हैं। ये छुट्टियों के पीछे बेसिकली क्या रीज़न होती है, इवेंट, द मेन थिंग इज कि कोई ना कोई इवेंट होता है, शबरात होती है, शबे मराज होती है, लैला की कदर होती है, ये इवेंट्स हैं। पाकिस्तान की जो हिंदू कम्युनिटी है उनकी दिवाली होती है, वो होली होती है, ये सब कुछ, ये सब इवेंट्स हैं, क्रिसमस होती है, ईस्टर होता है, ये भी इवेंट्स हैं। तो अब कोई भी इवेंट आने लगा है लोग उसको सर्च करते हैं, मेरे काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स ने आए किसी, तो मैं किसी भी लेकिन मैंने कंडीशन फ्रेंड्स को बिल्कुल बनाता हूँ ईस्टर, अब मैं क्या करूँगा, मैं गूगल पर जाऊँगा, मैं लिखूँगा ईस्टर गिफ्ट्स, तो मुझे गूगल जो कुछ बताएगा उसमें सर्च करके गिफ्ट्स लैप करते हैं, उसको पहले से रियलाइज करके उस इवेंट की सारी इंफॉर्मेशन, सारे जो भी आप बुक्स परचेज कर सकते हैं, कहाँ कहाँ से कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, प्रोएक्टिवली उन्होंने ये काम करके वेब पे रख दिया। उन्होंने आने वाले इवेंट को पहले से फोर्सी किया कि इन नियर फ्यूचर ये इवेंट आ रहा है, उन्होंने उसको कोर्सिंग करके उस पर सारी इन्फॉर्मेशन वेब पे रख दी। हर लाजमी तौर पर आपने वो इन्फॉर्मेशन पढ़नी है, हर हाल में पढ़नी है, किसी भी आने वाले इवेंट कोई नई मूवी आ रही है, ये इवेंट है, मैट्रिक का रिजल्ट आ रहा है, ये इवेंट है, मैट्रिक का रिजल्ट आया होता है ना बच्चे पागल हुए होते हैं, नया नया गूगल ऐप में आया होता है, चलो जी गूगल का रिजल्ट चेक करते हैं, अलग सबको पता है गूगल पर रिजल्ट चेक नहीं होता, रिजल्ट वैसे हो जाएगा सब भी चेक करते हैं, बट नहीं ऐसे गूगल पर जाके ना मैट्रिक रिजल्ट, अच्छा अभी वो बच्चे जिनके 500 नंबर आए होते हैं वो भी टॉपर के नंबर चेक कर रहे होते हैं, सिर्फ टॉपर के तो चेक करते हैं कितने आए, अपने 500 आए होते हैं 1100 से उसकी क्या है, लेकिन टॉपर के कितने आए हैं ये तो चेक करें जाके, तो बहुत फारी किस्म की वहाँ पाई जाती है। सो दीज थिंग्स आर इवेंट, पाकिस्तान में हम रहते हैं पाकिस्तान सुपर लीग हो रही है, क्रिकेट के दीवाने इवेंट है, उनके लिए न्यू ईयर नाइट आ रही है इवेंट है, ईद आ रही है इवेंट है, ये सब चीज़ें इवेंट है, इन छोटे छोटे इवेंट्स को मिस ना करें, आप इनमें से हर इवेंट पे सिर्फ ब्लॉगिंग करके पर इवेंट सिंपली पाकिस्तान में 60-70 के कमा सकते हैं पर इवेंट, ये आप लोग बच्चे हैं वो पैसों वाली साइंस में ना भी जाएं, बट आई एम टेलिंग यू कि दिस थिंग इज वैल्यू कर, अभी आप लोगों के पेरेंट्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं, शायद आपको ये जरूरत नहीं है सबसे लेकिन दिस थिंग इज पावरफुल, यादव कि आप लोग किसी और जगह और अपनी एनर्जीज वेस्ट करते हैं और वहाँ से आपको मिले पूछा, सिर्फ आने वाले इवेंट को फोर्स ही करेंगे आगे क्या आ रहा है और कुछ नहीं आ रहा, अच्छा शाहरुख की अगली ट्रेनिंग सेशन कौन सा हो रहा है, अच्छा जी आज फिर का इवेंट भी हो गया, अगला ये काम करवा रहे हैं, सर पता तो साथ को साथ से पूछो यार कि काम करवा रहे हैं आप लोग बताए, अच्छा अगला आप लोग डिस्कशन में करवा रहे हैं, अच्छा उससे अगला गेंजन में करवा रहे हैं, ये चीज़ हमने प्रॉपर लिखी कि दे आर टू पीपल, दे आर टू एनर्जेटिक टैलेंटेड पीपल जो कि अगला इवेंट यहाँ करवा रहे हैं, आज आप 60 बच्चे यहाँ आए हैं, कल बीच में 160 आएंगे, परसों गैरिसन में 360 आएंगे और ये चीज़ आगे बढ़ती जाएगी, ये चीज़ें आगे बढ़ती जाएगी, तो आपने इसके बारे में लिखा होगा और आपका ब्लॉग पढ़ेगा, जो आपने लिखा होगा वो पढ़ेंगे, और जब लोग वो पढ़ेंगे तो अल्टीमेटली आकर मुझे मेट करेंगे मोनेटाइजेशन हो रही है उस चीज़ की, और क्या चीज़ इवेंट हो सकती है, एक एग्जाम्पल अपना बच्चों से सुनना चाहूँगा कि इवेंट क्या हो सकता है, आज का दिन एक इवेंट है आपके लिए, किट दे रहा हूँ मैं, आज आप लोगों के पेपर खत्म हुए भैया, ये इवेंट है टू सेलिब्रेट इट, पेपर खत्म हुए ना, आप जाए ब्लॉग पे जाके ये लिखें कि हाउ टू यूज योर स्पेयर टाइम इफेक्टिवली, अब आप लोगों के पास स्पेयर टाइम आज से देखिए अगले एक हफ्ते तक आप उन्हें टाइम बर्बाद करना, दिल खोल के बर्बाद करना, मुझे पता है इस चीज़ से,
जाहिर सी बात है हम लोग स्टूडेंट लाइफ से आए हैं, हमें स्मार्ट फोन होते ही होता है, स्टूडेंट लाइफ में रोटी एक चीज़ होती है, पेपर के बाद एक हफ्ता कहाँ के जाया करें, चाहे आप लोगों को स्कूल आना भी हो लेकिन पहले पूरे हफ्ते में कोई पढ़ाई का ध्यान नहीं जाया जाए. Use your time effectively and tell others how they can use their time effectively. This is annual. The people who write on this are your problems. Who is the event generated to get different people? एक तो मेरे पास पहले पोस्ट है, मैंने बता दिया. 365 दिनों में 364 दिन वाली इवेंट ही होता है. नया सर्च करने की जरूरत ही नहीं. लेकिन फिर भी कभी कभी जरूरत पड़ जाती है. आप चाहते हैं कि मैं एक दिन में दो ब्लॉग्स लिखूं, बड़ी एनर्जी आ गई है. तो फिर अब नया इवेंट जनरेट करना पड़ेगा. नया इवेंट ये है कि आज दो बातें हुई. आज एक तो शाहू ने इवेंट करवाया, इवेंट नंबर वन. दूसरा ये बात हमारे पेपर खत्म हो गए, वो ही तीसरा एक बात उससे जनरेट कर लेंगे. अब इवेंट किसी भी चीज़ का हो सकता है. इवेंट सिर्फ स्कूल में रह के नहीं सोचना. इवेंट स्कूल से बाहर मान लिया लिखी गई एग्जीबिशन हो रही है, इस तरह इवेंट कश्मीर डॉट लिखी गई कहीं पर एग्जीबिशन हो रही है, इस तरह इवेंट उसके बारे में इवेंट पंजाबी में आ रहे हैं. उसको इवेंट ट्रांसलेट करते हुए पंजाबी इधर ही है कि आप पेंट बनाएंगे नीचे से इवेंट लिया. इतने इवेंट्स होते हैं हमारे यहाँ. देयर इज अ कोटेशन कि हर इवेंट में कुछ ना कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं. यू हैव टू पिक द पॉजिटिव. एन इवेंट हैपन्स फॉर यू नॉट टू यू. हम लोग क्या करते हैं, वो सलाब आ गया, ये इवेंट हम पे होगा, ये हम पे नहीं होगा, ये हमारे लिए होगा. ये ग्रामर ठीक करेंगे, इवेंट हमारे लिए होगा. कैन यू बिलीव के अमेरिकन स्टेट टेक्सास में आजकल सलाब की सिचुएशन चल रही है और पाकिस्तानी ब्लॉगर्स ने सिर्फ इस इवेंट को लेके इस पर लेके बहुत सारे पैसा दिए. सिर्फ लोगों को ये बता दें कि टेक्सास में सलाब आया, वहाँ ये दबा करना होगा. अब उनके लिए बहुत नेगेटिव है, उनके लिए वो सेकंड क्यामत आई हुई है, लेकिन ये लोग यहाँ से पैसा बना रहे. सो हर इवेंट में पॉजिटिव और नेगेटिव भी होता है. यू हैव टू पिक द पॉजिटिव, राइट. नेक्स्ट बैटरी का नहीं आया. अब बात आती है कि स्टार्ट कैसे करें. ठीक है, अभी बड़ा आपने पंप कर दिया कि जनाब को आपने करनी है, तो आपने करनी है, आपने करनी है, ठीक है, करनी है, कैसे करनी है. इसके लिए एक टूल है जो कि बहुत ईजी सा wordpress.com एक वेबसाइट जहाँ आप पहुँचे हैं. सिंपली फेसबुक की तरह अपना एक अकाउंट है, छोटा सा जी मेल का पासवर्ड है, आपका अकाउंट बंद हो. वो आपको बहुत ईजी स्टेप्स में ना बताता है कि यहाँ से पोस्ट कर लें, यहाँ पर नया पेज बना लें, यहाँ पर नई कैटेगरी ऐड कर दें. सिंपल सिंपल जैसे फेसबुक पे सिंपल सिंपल ऑप्शन है. फेसबुक का किसी से ट्यूटोरियल नहीं लेना पड़ता. आप में से किसी ने कभी पहले ट्यूटोरियल देख के फेसबुक यूज़ की? पहले मैं यूट्यूब पे जाकर ट्यूटोरियल देखता हूँ फिर फेसबुक यूज़ करूँगा, नहीं. बहुत सिंपल. तो wordpress.com की एक बहुत सिंपल सी वेबसाइट है. हमारे चीज़ें नहीं देना है, वी आर नॉट हेयर टू प्रमोट दैम, लेकिन ये एक बहुत अच्छा टूल है. तो आप इसको यूज़ करें, आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है. अगर आप लोगों को इसको यूज़ करते हुए कोई भी डिफिकल्टी आती है, शाहरुख गाइस कैन हेल्प यू. आपको एंड पे ई मेल आई डी बताया जाएगा शाहरुख, आप लोग उस पर ई मेल करके हमसे बाकी की इन्फॉर्मेशन गैट कर सकते हैं, राइट. इसके बाद हमारे मीडियम है, टम्बलर है और रील्स है. ये थोड़े से एडवांस टूल्स हैं. मतलब वो लोग जो पहले से ब्लॉगिंग में हैं लेकिन जरा नई दुनिया दरियाफ्त करना चाहते हैं, कोलंबस टाइप के लोग हैं, तो वो इन टूल्स पर डिजाइन कर सकते हैं. मीडियम पे आपके जो बड़े सीनियर किस्म के ब्लॉगर्स हैं वो पाए जाते हैं. मीडियम पे आप लोग जो ब्लॉग लिखते हैं वो पहले प्रूफ रीड होता है फिर अप्रूव होता है. वर्डप्रेस में ऐसा कुछ नहीं है. वर्डप्रेस में आप जाके हेलो वर्ल्ड भी लिख देंगे तो वो भी चलेगा. हेलो वर्ल्ड अगर यूपी है या जैसे जैसे फेसबुक ग्रुप से आप जैसे बच्चों ने पोस्ट की होती है ना, आई एम यू एयर को वेलकम नहीं करेगा, तो वो भी लिख देंगे आप तो चलेगा. वर्डप्रेस में चलेगा लेकिन मीडियम में नहीं चलेगा. मीडियम में बिल्कुल जो आपकी मैच्योर पोस्ट होगी वो चलेगी. टम्बलर में आप तस्वीरों से रिलेटेड चीज़ें भी वो चल सकती हैं. बेसिकली इजी है और वर्डप्रेस की तरह का है. इन टूल्स को आप लोग यूज़ कर सकते हैं. इसमें अगर हम बात करेंगे तो बात काफ़ी भी लेट हो जाएगी. सो इसको अलग सेशन पर रखते हैं. अभी सिर्फ आप लोग नाम और अगर इस सेशन के बाद आपको इवेंट ब्लॉगिंग का शौक पड़ गया तो सर बाकी सही पता होगा ठीक नहीं, लेकिन मुझे इवेंट ब्लॉगिंग वाली बात थी वो बड़ी मजे की. वो है समथिंग कैचिंग के यहाँ से आप रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं और ईजी भी है. सोचने की जरूरत नहीं है, बस इवेंट आ रहा है उस पर लिख लो थोड़ा सा. दिवाली आ रही है, दिवाली पर लिखते हो. इस टाइम आया, इस टाइम लिखो, ईद आ रहा है, लिखो. लोग पढ़ेंगे. आपको लोगों को कहने की जरूरत नहीं है कि पढ़े, लोग खुद से पढ़ेंगे. ये ईजी है. अगर आप लोग डिफरेंट ब्लॉगिंग करना चाहते हैं तो सिंपली shahrukh.com पे जाएं, रजिस्टर का बटन होगा उस पर क्लिक करें, अपना ई मेल पासवर्ड वगैरह जो भी है आप सेलेक्ट करें और रजिस्टर करें. आप लोग शाहरुख के साथ ब्लॉगिंग कर सकते हैं.
शायद वो अलाउ करता है बच्चों को कि आप लिखें तो हम पोस्ट करते हैं। जैसे आप पोस्ट करेंगे आप लोग जो भी वो आप लोगों को पब्लिक की नजर आएगा, आप कल को किसी को बता सकते हैं बड़े फकर से कि चेक माई ब्लॉग मैंने लिखा। जब तक नहीं लिखेंगे तब तक कैसे लिखेंगे, या जब तक पब्लिक नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल आप लोग मीडियम पर जाते हैं, मीडियम पर आप लिखेंगे तीन दफ़ा आपने लिखा तीन दफ़ा रिजेक्ट हो गया, आप थोड़ा दुनिया को दिखाने के लिए कुछ नहीं होगा। आप फेलो पे आते हैं रिजेक्ट नहीं होगा, वो थोड़ी सी उसकी एडिटिंग करके खुद से उसको पोस्ट कर देंगे, थोड़ा जहाँ पे आप लोगों ने मिस्टेक की होगी या कुछ हुआ होगा वो लिख करके पोस्ट कर देंगे, आपका आर्टिकल पोस्ट हो गया। अगर आप लोग ब्लॉगिंग करना चाहते हैं फेलो कर सकते हैं, अगर आप लोग फैशन ब्लॉगिंग करना चाहते हैं क्योंकि मुझे इस दुनिया से ज़्यादा पैसे बता दूँ गलती नजर आ रही है, फैशन इवेंट का बड़ा एक मेजर कंसर्न होता है जैसे आप फैशन कर रहे हैं नहीं पता होगा किसी का मालिया भी को जानते हैं सॉरी मालिया भी को जानते हैं मालिया भी को सारे जानते हैं। तो फैशन आप लोगों का एक कंसर्न हो सकता है, आर्ट हो सकता है कि नई नई असल बच्चियों को शौक होता है कि नई नई चीज़ें बनाने का, पेन बड़े डेकोरेटिव से बनाने का, गिफ्ट कार्ड्स बनाने का, इस तरह का। मेरी सिस्टर को बड़ा शौक है इस चीज़ का, वो नए नए गिफ्ट कार्ड बनाती रहती हैं। तो नया गिफ्ट कार्ड कैसे बन सकता है, कैसे आपने साता चार्ट पेपर लेना उसको गिफ्ट कार्ड में कन्वर्ट करना, आपकी फैकल्टी के काम करती है ऐसा जो देखा तो वो आपका नोटिस बोर्ड बड़ा फैंसी सा प्यारा सा बना होता है, वो फैंसी सा प्यारा सा कैसे बनता है भाई मुझे नहीं पता, मुझे पता करना है क्योंकि मैंने अपनी स्कूल का वाइस प्रिंसिपल रख लिया, मैंने अपनी वाइस प्रिंसिपल को सिखाना है कि दीदी ऐसे करते हैं, तो दीदी को कैसे बताऊँगा, कैसे देख के बताऊँगा, टू राइट है। अगर आप आर्ट और फैशन ब्लॉगिंग करना चाहते हैं तो फिर ऊपर वाले तीनों जो हैं वो आपके लिए नहीं है, फिर आप फैशन ब्लॉग टीचर से और वहाँ आप उसको ज्वाइन करके वहाँ फैशन और आर्ट से रिलेटेड ब्लॉगिंग कर सकते हैं। अब मुझे थोड़ा सा टफ टाइम आ गया आप लोगों के लिए, पढ़ तो लिया ही होगा आपने। एनी क्वेश्चन मैं बस पर एक बार पढ़ लें फिर टू आस एज यू विल बी आस्क्ड, अगर नहीं पूछेंगे तो फिर आपसे पूछा जाएगा और वो थोड़ा डेंजरस हो जाएगा, इसलिए अच्छा है कि आप पूछें, आपके पास 10-15 मिनट हैं पूछ लें जो पूछें, अदरवाइज फिर हम लोग पूछना पड़ेगा। सलाम शुरू कर सकते हैं आप सब लोग, आप भी कर लें। उसके बाद उसको ब्लॉक
my next question was कि आप अच्छा कहाँ से पढ़ सकते हैं, अच्छा पढ़ेंगे तो सर ये obvious सी चीज़ है. तो writers dot com की मैंने आपको example दी fashion की दी, travel की दी, तो यहाँ पे अच्छे jobs already available हैं, तो पहले उनको पढ़े ताकि आपको idea हो गया अच्छा लिखना है. जब आप अच्छी चीज़ें पढ़ेंगे तो आपको automatically अच्छी चीज़ें मिलेगा आएंगी, फिर वो खुद से निकल दिया कैंसर, फिर सोचना नहीं पड़ता, तो आपकी एक हैबिट बन जाती है. मैंने जाती तौर पर अपनी एग्जाम्पल बोली, मैंने जब कॉलिंग स्टार्ट की तो मुझे पहला पूरा हफ्ता लगा, मैंने इतना स्टार्ट किया नहीं पसंद आया पेपर पसंद आया हफ्ते बाद एक अच्छा आर्टिकल और वो इंटरनेशनली पब्लिश हुआ. स्टैंडर्ड ये था कि इंटरनेशनली पब्लिश हुआ, और अब ये है कि बात करते करते दिमाग में आर्टिकल चल रहा है, बेस्ट ऑफ टाइम आपकी प्रैक्टिस हो जाती है. आपको सोचना नहीं पड़ता, आप अगर बात को छोड़ कर होती है माइंड में आपको बहुत ज़्यादा आता है, अगला बड़ा गाड़ी कर शुरू करते हैं. तो पहले पढ़ें वेबसाइट्स का आपको लिंक दिया, पहले इनके जाके पढ़ें चीज़ों को. एक वेबसाइट है वर्ल्ड फेमस, उसकी एम्बेसिटी थोड़ी कम है लेकिन वहाँ इन्फॉर्मेशन बहुत बल्क में गिवन है. विकिपीडिया से है, WIKIPDIA.DICTION विकिपीडिया, वहाँ से आपके चीज़ों को पढ़ सकते हैं. किसी भी आपने पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ें, किसी रूट के बारे में पढ़ें, आप लोगों को भी नहीं पता होगा कि इसमें क्या होता है, इस चीज़ से नहीं बनी, आप विकिपीडिया में से आप इजीली पढ़ सकते हैं इसमें पर क्या क्या कुछ होता है, क्या हिस्ट्री है इसमें, क्यों बनाते हैं इसको, कैसे बनाते हैं, कौन बनाते हैं, सब कुछ आप वहाँ से पढ़ सकते हैं. एथेंटिसिटी उसकी थोड़ी कम है, एथेंटिसिटी इसलिए कम है क्योंकि वहाँ कोई भी लिख सकता. तो ये आप इस क्वेश्चन का आंसर है. नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों की ये हो सकते हैं कि हाउ कैन अ ब्लॉग डाइव इन more than one types of defined categories. आप लोगों को ब्लॉग्स के टाइप्स बताइए, जैसे वो हॉबी हो सकता है, वो केबल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. तो क्या आपका ब्लॉग एक से ज़्यादा कैटेगरी में लाइव कर सकते हैं? आंसर इज येस, कर सकते हैं. अगर आप चीज़ें यूनिवर्सली करते हैं और आप लंबा सा ब्लॉग भी लिखते हैं, वो आपके नाम से ना लेके आते हैं, तो एट अ टाइम मोमेंट भी है और केबल भी है, तो आपका ब्लॉग एक टाइम में कैटेगरीज में फॉल कर सकते हैं. मिनिमम क्वालिफिकेशन टू बिकम अ ब्लॉग, नो मिनिमम, एनीवन कैन डू. Every day you have a good blogger. The other person goes to class towards and then as a person you get to answer. After you listen to the other one, you know, you make that one in your second one, you say. So, every skill that I have a minimum with all of you, if it's a blogger here, it's a minimum and big part of your health care figure. Minimum. 50K, 50,000. क्या लिखना है ऐसा नहीं उसने आज स्टार्ट किया और रेगुलरली वीक की बेसिस पे राइटिंग पे लिख दिया, मतलब थोड़ा टाइम जरूर होता है लिख दिया, वीक पे लिख दिया, पर कीवर्ड से डिपेंड नहीं आते भी नहीं है, डेली के डेली नहीं आते. और अगर आप डेली के डेली हाई मल्टी रिक्वेस्ट भी कर देंगे तो वो एक और वहाँ का है कि कदर करवा देता है रोज़ रोज़ आना, तो रोज़ रोज़ नहीं आते उसको सर से जब आ जाते हैं. फिर होता ये है कि अच्छा बस सर आपका कि अगर आप डेली लिखते हैं तो आपके पर आर्टिकल रेवेन्यू फॉर एग्जाम्पल $10 और आपने 10 आर्टिकल्स लिखे Copy $100 site. बाकी जो भी गाइडलाइंस हैं कैसे आप कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं, वो आपके साथ और भी इमेज शेयर कर दिया जाए, क्योंकि सेशन में वो सब एक्सप्लेन करना इसके लिए पूरा नया सेशन रिक्वायर्ड है. या तो हम सीख मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करके एक नया सेशन भी ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं,
मेरे लिए प्रेजेंटर कोई और है ना, लेकिन वो आपको गाइड कर देंगे इस बारे में कैसे कैसे, या फिर आप लोग सिंपली एक ईमेल डॉप है और शायद वो कैसे इन्फॉर्म कर। तो कंक्लूजन इस पूरे डिबेट का क्रक्स मेरे हिसाब से तो यही है कि हमारे स्टूडेंट्स को, हमारे यंगस्टर्स को, इवन हमारे टीचर्स और प्रोफेशनल्स को ब्लॉगिंग में आना चाहिए, लिखना चाहिए। इससे क्या होगा, इससे एक तो आपकी कंट्री में रियल और पॉजिटिव इमेज दुनिया तक जाएगा। आजकल क्या हो रहा है कि जो फॉरेन ब्लॉगर्स हैं वो लोग पाकिस्तान के बारे में लिख रहे हैं, और वो लोग पाकिस्तान के बारे में सिर्फ दो तीन बातें लिख रहे हैं, पाकिस्तान में डायरेक्टर में पाकिस्तान को रोकता था, पाकिस्तान में ज्यादा था, दैट्स इट, कोई चौथी बात सुनने को मिलती नहीं। जब कोई ना कोई ब्लॉग फॉलो आगे से कि सुनने को मिलता है पाकिस्तान में घुटना चाहिए, हालांकि बेरोजगारी टेररिज्म, दैट्स इट। आप लोग हैं, आप लोगों को बताएं कि नहीं है, पाकिस्तान में ड्यूटी भी है, पाकिस्तान में कुछ ऐसे लोग भी हैं, पाकिस्तान में कुछ अच्छे स्कूल्स भी हैं, कुछ अच्छे इदारे हैं, कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ अच्छी वेबसाइट्स हैं, सिर्फ आई मीन नहीं कह रही हूँ बच्चों को एजुकेट ही कर रही हूँ, ये पता चलता है लोगों को नहीं बताएंगे, लोगों को पता नहीं करेंगे, आपके टीचर्स जो हैं ये लोग अच्छा नहीं सकते, ये आपको भी गाइड कर सकते हैं, सॉर्ट ऑफ फर्ज बनता है उन लोगों का कि हम लोग ये सब कुछ करें। इससे एक तो आपका पॉजिटिव इमेज जाएगा, सेकेंडली आपका पर्सनल रेवेन्यू जनरेट होगा, और मैंने शुरू में एग्जाम्पल दी कि आपका पर्सनल रेवेन्यू किस तरह से आपकी कंट्री के जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है। आप बेसिकली अपने लिए $5,000 कमा रहे हैं, लेकिन आपका $5,000 कमाना आपकी कंट्री के लिए बहुत एडमिशन, क्योंकि रेवेन्यू जहाँ से आ रहा है ये पाकिस्तान से नहीं आ रहा है, बेसिकली वर्क यू आर डूइंग यू आर ब्रिंगिंग आउटसाइड मनी पाकिस्तान, पाकिस्तान भी कॉन्ट्रीब्यूट हो कर रहे हैं। बाहर से क्यों आ रहा है, बाहर से इस तरह से आएगा कि आपके जितने बड़े बड़े ब्रांड्स हैं वो आउटसाइड पाकिस्तान में, क्या की है लोकल मार्केट में, ये अवेयरनेस फैल रही है, लेकिन अभी अगर आप यही सारी चीज़ें आप ब्लॉगिंग करते हैं और आप रिटर्न टैक्स लिखते हैं, सो यू आर अ ब्लॉगर, लेकिन अगर आप यही काम वीडियो के जरिए करना चाहते हैं, आप कहते हैं नहीं अगर लिखने से बचा जाती है, मैं ना मोबाइल ऐसे करके ना वीडियो बना दूंगा, मैं मोबाइल सामने रख के कैमरा अपनी तरफ करके मैं वीडियो बना दूंगा, मैं बात कर लूँगा, ये मेरे लिए ज़्यादा इसी फॉर एग्जाम्पल हमारा जो सेशन चल रहा है ये भी रिकॉर्ड हो रहा है, तो ये वीडियो बन रही है, ये वीडियो ओवरटी बैक जाएगी पाकिस्तान के पॉजिटिव इमेज, हम ओवरटी बैक रखे नहीं थे, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स का एलिस्ट नहीं है, पाकिस्तान के स्टूडेंट सिविलाइज स्टूडेंट्स हैं, उनको एक जगह बिठाने से बात बताई से बात समझते हैं, तमीज से डिसिप्लिन से बैठते हैं, ये चीज़ जाएगी ओवरटी बैक। वीडियो में ब्लॉगिंग करना इस ब्लॉगिंग वीडियो ब्लॉग रेट सर ऐसे करेंगे कि उसमें आप डिफरेंट एड्स लेंगे, एक बहुत ज़बरदस्त पब्लिशिंग टूल है गूगल एडसेंस के नाम से, आप उसको इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, इसमें सिर्फ इसमें सिर्फ सिंपल इसलिए अगर आपके स्टूडेंट्स का भी इच्छा है सर अपने कंसर्न में वी कैन टॉक अबाउट इट लेटर ऑफ राइट। ओके सर, लास्ट चीज आज मुझे यहाँ दो रोल प्ले करने थे, एक तो प्रेजेंटर का रोल प्ले करना था जिसका तकरीबन हो चुका है, सेकेंड वॉज इसके एंड सीईओ travel.com, तो सीईओ की हैसियत से आप सब लोगों को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा कि आप बाकी बच्चों से आज के बाद आपको पता है कि ब्लॉगिंग क्या होती है, बट ब्लॉगिंग क्या होती है, यू आर लर्न पीपल, यू आर स्किल्ड पीपल, बाकी बच्चों को नहीं पता, सो कॉन्ग्रेचुलेशन यू गाइस आर डूइंग, क्लैप फॉर योरसेल्फ। पार्टिसिपेटिंग इन सच एक्टिविटीज, इस तरह की एक्टिविटीज जो भी होती है उसमें पार्ट लिया करें, ये चीज़ आपके स्टूडेंट प्रोफाइल में भी बहुत ज़्यादा वैल्यू ऐड करती है, परंतु आपने जब यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया जी अच्छा, आप एक ब्लॉग में रहकर मल्टीपल काम कर सकते हैं, लेकिन उससे होगा ये कि आपके ब्लॉग की ऑडियंस एक ही तरह की होती है, फॉर एग्जाम्पल मुझे पता है इस टाइम मेरी ऑडियंस जो है वो बच्चे हैं, आप बात करते हैं
आपके ब्लॉक की कैटेगरी एक ही होनी चाहिए आइडियल, कर सकते हैं, आपको कोई मना नहीं करेगा, एक ही ब्लॉक में तीन चार डिफरेंट कैटेगरीज की चीज़ें डाल सकते हैं, लेकिन वो फिर आपके ऑडियंस डिस्टर्ब होगी।